सो आई हैव शेयर्ड द स्क्रैच लिंक ऑन द चैट. आप लोग जो है इसको इस लिंक पर जाके अपने आप को रजिस्टर करा सकते हैं ताकि जब हम एक्चुअली में परफॉर्म करेंगे एक्सरसाइजेस तो तब आपको रजिस्टर नहीं कराना होगा. आप अभी से करा लें एंड देन वी कैन क्विकली स्टार्ट आवर एक्सरसाइजेस. Sahar, please make me co-host again. Okay. All right. Okay, so I think we should start. Sahar, you can start. So, Assalamu alaikum everyone. First of all, I would like to welcome you all to this workshop. And we have Tuba Mohsin with us for this workshop. She is the project manager, Tech Karo. In this workshop, you will learn the importance of computer science as well as an MIT tool, which is Scratch, which will get you through the basic of programming language. Okay, so over to Tuba. Thank you, Sahar. So hello everyone, I hope you are doing well. I'm so excited to have you all here, and I'm even more excited to see that most of our participants are female. Around 80%, 80 to 90% are female, which is amazing. So let me give you a quick introduction of what these workshops are. So under She Loves Tech, we have started the series of workshops jisme we are aiming to reach 1,000 females jinko hum different digital and capacity building workshops get through train karenge. And there are series of workshops jo hum from today. This is the first workshop from mid of September to hum December tak different workshops karayenge jisme hum we are aiming ki hum unko entrepreneur awareness create karayenge. We will be sharing tools and tips to start your own business, as well as we are aiming to get them excited about tech. So this we are starting off with our first workshop, and it's Friendship with Code. So let me quickly share my screen. So this is our first workshop. I hope you can see my screen. Perfect. So I am personally very passionate about empowering people with digital skills for life, and I love to motivate people, especially non-CS. Jis tarah main abhi aap logon ke sath baat kar rahi thi ke I love to motivate non-CS to come into tech field and to explore the at least the basics of coding, because we are in the digital era, and I think and I feel ke sabko jo hai kuch na kuch coding aani chahiye, and it will be very helpful for all of you. So आज हम जो है अपनी फर्स्ट वर्कशॉप
का स्टार्ट करते हैं विद द डिजिटल वर्कशॉप दैट इज फ्रेंडशिप विद कोड. So a quick introduction about myself. My name is Suva. I'm a senior software engineer at Folio 3 and I'm also a program manager at Circle. I oversee the Tech Guru program. So Tech Guru program is one of a kind program. Isme hum youth ko especially females ko digital and life skills ki training dete hain taki wo टेक फील्ड में अपना करियर स्टार्ट कर सकें. सो इट्स एन एक्सटेंसिव 8 months प्रोग्राम जिसमें हम कोडिंग डिजिटल मार्केटिंग ग्राफिक डिजाइनिंग की ट्रेनिंग दे रहे होते हैं विद अ कॉम्बिनेशन ऑफ लाइफ स्किल्स एंड वी वॉन्ट देम टू स्टार्ट देयर करियर्स इन टेक्निकल फील्ड एंड टू सपोर्ट देयर फैमिलीज. एंड जो एक अभी पाकिस्तान में एक जेंडर इम्बैलेंस है स्पेशली इन द आईटी सेक्टर, वी वांटेड टू ब्रिज दैट थ्रू आर इनिशिएटिव. एंड सिमिलरली दिस इज द सेम पर्पस फॉर दीज वर्कशॉप्स कि हम चाह रहे हैं कि जितने ज़्यादा यूथ जो हैं वो टेक के साथ अवेयर हों, दैट्स बेटर. सो दिस सीरीज ऑफ वर्कशॉप आर स्टार्टेड इन पार्टनरशिप विद शी लव्स टेक, HBL, सर्कल एंड UNDP. So these are our partners जिनकी वजह से जो है आज हम ये workshops कर रहे हैं. We will be launching other workshops as well. We have already announced I think one more workshops. I think 2 हमने announce कर दिए हैं and हम आगे जाके भी और workshops announce करेंगे. So if you want you can register in more than one workshops and आप उसमें register करा सकते हैं. And आप ये जो हम एक ड्राइव रन कर रहे हैं टू एम्पावर यंग वुमेन, आप उसका उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं. सो माय मिशन बेसिकली इज टू मेक कोडिंग इन टेक मोर एक्सेसिबल फॉर एवरीवन, स्पेशली फॉर वुमेन इन पाकिस्तान. एंड जिस तरह मैंने पहले आपसे बताया, आपको जिक्र किया था कि इन आई टी फील्ड स्पेशली इन पाकिस्तान यहाँ पे जो फीमेल का रेशियो दैट इज ऑलमोस्ट वेरी लेस. अगर मैं खुद भी अपने बात करूँ, सो आई हैव विजिटेड अ लॉट ऑफ कंपनीज रिसेंटली एंड वहाँ पे मेजॉरिटी ऑफ द कंपनीज हैव लेस देन 10% फीमेल्स. एंड वो भी जो फीमेल्स हैं दे आर नॉट इन टू अ कोर टेक्निकल रोल, ज़्यादातर QA में होते हैं या डिजाइनिंग में होते हैं. सो वी रियली वॉन्ट टू इंक्रीज दैट नंबर. And I want that more women should pursue career in CS, and that's why if I'm not, I have built so many apps, and if I'm not working on any project, I like to give trainings to non CS students ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा इस field में motivate हों और इस field की तरफ आएँ. Sahar, there are few people in the waiting room. Can you please accept? Yes, sure. You have to make me admin again. अच्छा सर, आप हाँ आप मुझे ना एडमिन ना बनाएं, आप मुझे को एडमिन, आप मुझे को होस्ट बनाएं, ठीक है? डोंट मेक मी होस्ट, मैं आपको होस्ट बना रही हूँ. Before we start our technical workshop, I would like to request all of you to please support us in creating a buzz. This is the first workshop and we want a maximum people to know about this workshop or us participate kare aur usme aap logon ki support chahiye. So you can take a picture, post it on your social media with She Loves Tech and Tech Guru hashtags. Aap jo hain in between bhi post kar sakte hain, during breaks bhi kar sakte hain and after the session bigger section. So these are the Twitter handles. Ek jo hai wo circle ka handle hai and the next one is mine handle. Aur aap jo hai we will also be sharing our social media link towards the end of the workshop taki aapke jo bhi feedback hai aap wahan pe post kare taki ek awareness create ho logo mein. And jo hum ek mission start kar rahe hain to reach 1000 females, hopefully with your help hum wo jo aim hai wo hum मे बी विद इन फ्यू डेज हम उसको अचीव कर लें.
So on my screen, you can see a quote. It says that everyone deserves the chance to explore, advance, and succeed in computer science. It's a quote by Google, and I 100% agree that if you want to pursue a career in CS or not, you must know the basics of it. You must get a chance to explore it. And by exploring, I does not mean कि आप लोगों को पता हो कि monitor क्या होता है, LCD क्या होती है, and what is the mouse. क्योंकि हमें schools में computer के subject में usually यही सिखाया जा रहा होता है. But by exploring, I mean you must know कि basic of coding क्या होती है, how machine interacts, and अगर हमें machine के साथ बात करनी है तो हम किस तरह बात कर सकते हैं. ठीक है, अगर मुझे computer के साथ बात करनी है तो मैं किस तरह बात कर सकती हूँ. So this workshop will teach you that कि आपको basics of computer science and coding पता चलेगी. And also, as I mentioned earlier as well, okay, we know that eventually everything will be digitized, and we must keep ourselves aware in order to thrive. और अगर हमें कंप्यूटर साइंस की नॉलेज नहीं होगी, बिकॉज एवरीथिंग इज गोइंग टू बी डिजिटाइज इवेंचुअली. ठीक है, तो अगर हमें कंप्यूटर साइंस की नॉलेज नहीं होगी तो इट वुड बी डिफिकल्ट फॉर अस टू इवॉल्व एंड फंक्शन. सो दैट्स व्हाई इट्स इम्पॉर्टेंट टू हैव अ बेसिक कंप्यूटर साइंस नॉलेज. ऑल्सो द रिसर्च शोज एंड इट्स कोटेड बाई गूगल दैट कंप्यूटर साइंस फॉस्टर्स क्रिएटिविटी एंड इट टीचेज यू हाउ टू थिंक क्रिएटिवली critically, and as well as it also improves your problem solving skills. So isliye ye bahut important hai ki you must know computer science, and lastly it's rewarding and fun. Iska aapko jo hai you might not able to relate this with right now, lekin jaise hum aage apne course mein badhenge, workshop mein aage proceed karenge, you will see ki kis tarah jo hai it's rewarding when you create an app and you run it on your browser. तो वो एक जो सेटिस्फेक्शन होती है दैट यू आर सीइंग योर ओन क्रिएशन ऑन द स्क्रीन एंड यू आर एबल टू यूज इट एंड अदर पीपल आर एबल टू यूज इट, सो दैट इज डिफरेंट. तो इसके साथ साथ जो आपकी लर्न क्रिएटिव एंड क्रिटिकल थिंकिंग डेवलप हो रही है, उसके साथ साथ इसको करने में बहुत मजा भी आता है. एंड ऑल्सो के आई मेंशन अर्लियर एज वेल के जो हम टेक्नोलॉजी जो हम आज बना रहे हैं, दैट विल एक्चुअली डिटरमाइंस द वर्ल्ड वी लिव इन टुमारो. एंड बट इफ दैट वर्ल्ड इज ओनली बीइंग बिल्ड अंडर द लीडरशिप ऑफ स्मॉल कम्युनिटी, एक स्मॉल पोर्शन उस पर काम करेगा, देन वॉट काइंड ऑफ अ वर्ल्ड विल वी हैव. सो दैट्स वाई इट्स नॉट इनफ टू हैव मोर वुमेन यूजिंग टेक्नोलॉजी एंड मोर वुमेन एंड मैन यूजिंग टेक्नोलॉजी. But also it's very important that we need people who are building technologies. So ye bhi ek bahut important cheez hai that we need to create more awareness and we need to step in the tech field taki hum zyada se zyada jo hai technology create kare, because it is the future. And our future will totally rely on what we are creating right now. So most of you might be thinking ठीक है, मोस्ट ऑफ यू माइट बी थिंकिंग के इस हम वर्कशॉप में क्या करेंगे. सो लेट मी गिव यू एन ओवरव्यू के व्हाट वी आर गोइंग टू कवर टुडे. सो इन दिस वर्कशॉप वी विल लर्न द बेसिक्स ऑफ कंप्यूटर कोडिंग एंड कंप्यूटर प्रोग्रामिंग, विच इज ऑल्सो रेफर्ड एज कंप्यूटर प्रोग्रामिंग. अगर आपको ये नहीं पता कि व्हाट इज कोडिंग, सो वी विल ऑल्सो अनपैक दोज क्वेश्चन इज वेल इन द सेशन, एंड वी विल ऑल्सो लुक एट व्हाई इट इज इम्पॉर्टेंट टू लर्न. हमने अभी तो एक ब्रीफ ओवरव्यू देख लिया, लेकिन उसके अलावा आपके आपको क्या बेनिफिट्स होंगे इफ यू स्टेप इन टू दिस फील्ड. उसके साथ साथ वी विल ऑल्सो लर्न सम ऑफ द बेसिक कोडिंग कॉन्सेप्ट्स. वी विल ऑल्सो एक्सप्लोर सूडो कोड. सूडो कोड इज बेसिकली इट्स एन इनफॉर्मल कोडिंग कि आप किस तरह जो है इंग्लिश में कोड कर सकते हैं. इसको हम फर्दर डाउन करेंगे कि व्हाट इज सूडो कोड. एंड देन यू विल ऑल्सो प्लान एंड क्रिएट एन ऐप. सो टूवर्ड्स द एंड ऑफ द सेशन हम लोग जो है एक ऐप पे काम कर रहे होंगे, एंड वी विल प्लान इट जिस तरह हम नॉर्मली
एक्सपीरियंस लोग प्लान कर रहे होते हैं बिफोर क्रिएटिंग एन ऐप एंड देन वी विल ऑल्सो क्रिएट दैट ऐप. And once you have learned all of this, I'm confident that you are going to discover very quickly that coding is not that difficult. It's very easy. And कुछ लोगों को लगता है कि it's scary, ये क्या चीज़ है, it's just a bubble जो कुछ लोग ही कर सकते हैं. But after this session, you will actually know कि ये बहुत ही आसान चीज़ है. And towards the end, I will also share some bonus announcements and bonus content with you, ताकि अगर जिनको बहुत ही एडवांस कॉन्सेप्ट्स लर्न करने हैं, दे वांट टू एक्सप्लोर सम कॉमन या आजकल जो ऑन गोइंग प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस हैं, तो उनके भी मटेरियल मैं शेयर करूंगी, ताकि आप अगर किसी को इंटरेस्ट डेवलप हो गया एंड वो आगे बढ़ना चाहते हैं तो वो ये सारी चीज़ें एक्सप्लोर कर सकते हैं. Alright, so if you have any questions, आप अपना hand भी raise कर सकते हैं and you can also drop your questions in the chat box and I will be reading those questions time to time. ठीक है. So as the name suggests, this workshop is completely for beginners. अगर आपको कुछ भी नहीं पता computer science का और coding का, then you don't have to worry. This workshop is for you. So if you have ever asked questions like what is code, how do people build apps, and you are confused that if you can ever be able to code, ya aap kar bhi sakte hain ya nahi kar sakte, then this workshop is definitely for you and you are in the right place. Okay, so abhi bhi jo hai some people might be thinking कि हम किस तरह कोडिंग करेंगे, it can be difficult या हमसे होगा या नहीं होगा. So let me share you something, that coding is something that we are already doing, right? You just might not know it yet, लेकिन हम आगे देखेंगे किस तरह हम कोडिंग को डेली लाइव्स में जो है इनकॉपरेट कर रहे होते हैं. एंड आई रिमेंबर अभी किसी पार्टिसिपेंट ने ही कहा था कि दे आर इंटरेस्टेड टू ज्वाइन दिस सेशन बिकॉज उनको और भी ज़्यादा लैंग्वेजेज आती हैं एंड शी थिंक्स कि कोडिंग भी एक सिंपली लैंग्वेज है जो वो ईजिली सीख लेंगी. एंड आई 100% एग्री विद दैट. कोडिंग इज एक्चुअली मोर सिंपल देन लर्निंग फ्रेंच और चाइनीज. ठीक है. तो जिस तरह आप इंग्लिश सीखते हैं या कोई दूसरी लैंग्वेज सीखते हैं, उसी तरह कोडिंग भी एक लैंग्वेज है और आई थिंक वो और ज़्यादा आसान है बाकी किसी लैंग्वेज से, बिकॉज इट्स जो कोडिंग जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है दैट इज़ यूजिंग इंग्लिश टर्म्स जिसको आप ईजिली अंडरस्टैंड कर सकते हैं एंड यू जस्ट नीड टू नो द सिंटैक्स और आप ईजिली कोडिंग भी कर सकते हैं. सो दैट अगेन दैट इफ यू कैन रीड एंड राइट यू कैन ईजिली कोड. So what is are the benefits of learning and what is actually the code? So we have already discovered that we are living in the digital era and what we build will define our world. So isliye it's very important ki hum jo hain coding ko jane, taki we can thrive and we can evolve. And jinko computer science ka background nahi hai, when they hear about code ya wo ye sunte hain ki hum machine ke sath kis tarah communicate karenge, so they usually think about zeros and one. उनको लगता है कोडिंग इज जस्ट zeros and one. लेकिन इस तरह का नहीं है. ठीक है. कोडिंग इज फन, इट्स यूजफुल, इट्स क्रिएटिव, इट्स कोलैबोरेटिव. जिस तरह पहले बैक इन आई थिंक जब कंप्यूटर एज ऑफ कंप्यूटर नहीं थी, सो back in that time jo hai we had engineers who used to build the world. Wo they had the opportunity to build bridges, tunnels and roads, and knowing how to build these, it gives you an enormous power, and power to be creative, power to shape the world. But today in digital world, almost every aspect of our lives depend on the code in some way. Now the people who are actually building the world are not the engineers, any engineer, they are the software engineers or the coder or the developers jinko code likhna aata hai, right? And there is a lot of market of code of developers in the market right now. Theek hai, agar main kuch aapko stats bataun to there are around 28 million job opportunities that value coding, and under COVID ye to count up aur bhi zyada ho gaya hai
बिकॉज जिनको शायद कंप्यूटर साइंस की वैल्यू का आइडिया नहीं था, कोविड के बाद उनको ज़्यादा चीज़ पता चल गई है कि एवरीथिंग इज़ डिजिटल नाउ डेज, और हम जो है सब लोग टेक्नोलॉजी यूज़ कर रहे हैं इधर टू कम्युनिकेट और कुछ भी काम करने के लिए. स्कूल्स, ऑफिस, सब जो हैं रिमोटली कनेक्टेड हैं आपस में, राइट? एंड दिस इज़ अगेन द स्टेट्स आई हैव added the reference towards the end, that 45 million there are 45 it's expected that 45 million jobs will be there by year 2030 of software developers and engineers, software engineers, theek hai. And then again this is the stats that was jo unhone quote kiya tha before covid, covid ke baad it's again much bhi high. And an average coder earns around $108,000 USD on average per year. So if you want to change your career path, if you want to step in, if you're not happy with the job you are doing, I think coding and this field, tech field, is and the right option right now, क्योंकि यहाँ पे अभी job market is यहाँ पे boom है tech industry का, and need इतनी ज़्यादा है जितने हमारे पास developers नहीं हैं. So I think this is the right track for you, and learning to code can bring some valuable skills in your life, and जो आपका skill set है उसमें it's a value addition. So as I have shared earlier, and I'm repeating it again, I'm reiterating it, that you can code, and it's not difficult to code, and probably you are already doing it in your daily lives. इस section में we will see कि आप लोग कैसे code कर रहे हैं और कहाँ पे उसको daily life में use कर रहे हैं. And most people think, so most people think कि coding is some kind of a black art, या magic है जो सिर्फ कुछ specific people कर सकते हैं, and it's only a code ninjas can do it, but that's not true. The practice of coding and programming is simply just like giving instruction. अगर आपने कभी किसी अपने दोस्त को किसी को भी instructions दिए हैं अपने घर के या कहीं के भी instructions दिए हैं, और even maybe earlier today आपने अपनी छोटी बहन भाई को कहा है कि जाओ मेरे लिए पानी लेके आओ या कोई भी instructions दिए हैं, so that is what coding is. If you are doing that, then you have experience in coding. आप थोड़ा बहुत कह सकते हैं या you are practicing coding. Because it's just simply about giving instructions. So अब हम एक exercise जो है उसकी तरफ जाएंगे. This is the exercise that we are going to cover it right now. Consider this is your neighborhood. जो नीचे आपको start नज़र आ रहा है, this is a shop, and upper finish पे it's your house. And you have to give your friend a directions from shop to house. और आपने उनको बताना है कि आप किस तरह जो है किसी भी यहाँ शॉप से अपने घर तक कैसे जाएंगे. सो आई वॉन्ट सम वॉलंटियर्स कि आप किस तरह उनको इंस्ट्रक्शंस दे रहे होंगे. वी कैन टेक वन मिनट, और अगर कोई जो है अपना माइक अनम्यूट करके बताना चाहे कि अगर आपको यही इंस्ट्रक्शंस देने हैं अपने दोस्त को, तो आप किस तरह उनको इंस्ट्रक्शन देंगे कि आप यहाँ से शॉप से हाउस तक किस तरह आ सकते हैं. नो, आप जो है माइक अनम्यूट करके बता सकते हैं. Assalamu alaikum. Is it okay if I speak? Yeah, yeah, it's completely fine. Okay. So from your house, what you have to do is you have to go straight and then take a right. You have to check the signals on the stop. If it's a red, it means a stop. Yellow is preparing you to start your car, to start your engine. And when it turns green, you have to basically keep on driving. So instead of going straight, you have to take the first left turn and then keep on going straight. And then just keep following the street towards the right, and you see the house on your left.
And you have reached. All right, great. So when you're giving instruction to your friend, तो आप उनको explicitly बता रहे होते हैं कि there will be a signal और आपने जो है wait करना है कि वो yellow हो या green हो and आप फिर उसको cross करें. Not really. Just right and left. That's it. The first right or the first left. Yeah. Yeah. So जो हम अपने friends को या किसी भी normal किसी भी ह्यूमन बीइंग को इंस्ट्रक्शंस देते हैं सो वी डू नॉट यूजुअली शेयर दीज माइनर डिटेल्स क्या सिग्नल है एंड इट्स रेड तो आप रुक जाएं बट फॉर अगर हम यही सेम चीज़ जो है इफ़ वी डू विद अ रोबोट अगर हम किसी भी मशीन को इंस्ट्रक्शन देंगे सो वी हैव टू मेक श्योर कि हम उनको हर चीज़ एक एक चीज़ जो है उनको बताएं सो फॉर गिविंग इंस्ट्रक्शन टू आर मशीन वी हैव टू कीप इन माइंड थ्री बेसिक रूल्स जो हमें जो है इंस्ट्रक्शन देने से पहले देखना चाहिए द फर्स्ट वन इज़ कि आप अपने फ्रेंड को तो अगर वो रास्ते में बीच में भी होंगे आप उनको कॉल करके जो है बता सकते हैं कि नहीं आप गलत आ गए आपको जो है एक गली पहले आना था राइट बट फॉर मशीन्स एंड रोबोट्स आपको उनको पहले से इंस्ट्रक्शन जो हैं उनकी जो भी जर्नी स्टार्ट कर रहे हैं उससे पहले आपने देनी पड़ेंगी सो ऑल द इंस्ट्रक्शन मस्ट बी अप फ्रंट सो ऑल द इंस्ट्रक्शन मस्ट बी अप फ्रंट एंड यू मस्ट टेल देम अबाउट स्लाइट एवरी स्लाइट डिटेल जो आपको लगता है कि जिसकी वजह से कन्फ्यूजन हो सकती है सो यू मस्ट टेल देम अबाउट ट्रैफिक लाइट्स अपने फ्रेंड्स को यूजली नहीं बताते बट फॉर रोबोट्स इट्स वेरी इंपॉर्टेंट एंड वी हैव टू राइट कोड इन सूडो कोड राइट सो किसी भी मशीन को किसी भी रोबोट को नॉर्मल वर्बल कम्युनिकेशन नहीं समझ में आएगी ठीक है दे हम उनको एक स्पेसिफिक फॉर्मेट में एक स्पेसिफिक लैंग्वेज में हम उनको जो है बता रहे होते हैं इंस्ट्रक्शंस दे रहे होते हैं ठीक है एंड currently for this session hum pseudo code mein abhi instructions denge theek hai and pseudo code is not a formal coding style theek hai pseudo code is just an informal coding style hum jo hai isme hum apni normal day to day jis tarah hum baat kar rahe hote hain usme hum instructions de rahe hote hain theek hai aap yahan pe if I go to the next slide कर दिया उन्होंने ये माइंड में रख के ही इंस्ट्रक्शंस दी थी दैट शी इज गिविंग इंस्ट्रक्शंस टू अ रोबोट ठीक है लेकिन फिर भी मैंने यहाँ पे जो है सूडो कोड यहाँ पे लिस्ट कर दिए एंड आई वांट कि आप सब जो है पेपर पेन पे इस सूडो कोड को अरेंज करें कि कौन सा स्टेप पहले आना चाहिए कौन सा स्टेप बाद में आना चाहिए एंड इफ नीडेड आप एक ही स्टेप को और एक ही सूडो कोड की लाइन को यू कैन रिपीट मल्टीपल टाइम्स तो अगर आपको लगता है टर्न लेफ्ट दो जगह आना चाहिए तो यू कैन यूज दैट ठीक है सो हम टू मिनट्स की जो है के लिए ब्रेक लेते हैं यहाँ पे एंड आप जो है इस सूडो कोड को जो है अरेंज करें एंड देन वी विल आस्क समवन के उन्होंने किस तरह इसको अरेंज किया एंड देन आई विल शेयर माय सॉल्यूशन कि हम इसको एक्चुअली किस तरह रोबोट को बताएंगे कि आप घर तक किस तरह जाएंगे ठीक है इफ़ यू वांट आप लैपटॉप पे भी इसको बना सकते हैं या अगर आप पेपर पेन पे बनाना चाहते हैं तो यू कैन ईजिली डू दैट And the goal here is not about writing the perfect pseudo code. ठीक है अगर आपका कुछ मसला भी होता है तो it's okay. The goal actually really is to get us thinking about solving a problem and how to write a clear instructions के उस के मशीन को समझ में आ जाए कि what we are trying to do. अगर किसी ने जो है कर लिया है तो they can write on a chat.
ठीक है. ऑल राइट. सो व्हाट वी हैव टू डू राइट नाउ कि हमारे पास एक रोबोट है और हमें उसको इंस्ट्रक्शन देनी है कि वो इस शॉप से विच इज हियर नीचे वहां से उसको घर तक जाना है. ठीक है. एंड दीज आर द इंस्ट्रक्शंस जिनको आपको रीअरेंज करना है. तो आप देखें कि कौन सी इंस्ट्रक्शन पहले आनी चाहिए एंड कौन सी इंस्ट्रक्शन जो है वो बाद में आनी चाहिए. You just have to rearrange these blocks. So let me share my solution and you can verify on your own. ठीक है. Yes. ठीक है. मनाहिल ने जो है आंसर भी शेयर किया है. सो मनाहिल यू कैन वेरीफाई. ठीक है. सो दिस इज द करेक्ट ऑर्डर ऑफ द सूडो कोड. हम सबसे पहले स्टार्ट करेंगे देन वी विल सी दैट इफ देर इज अ जंक्शन then we have to turn right. आप ऐसे ही फॉरन राइट पे नहीं मूव हो सकते हैं. देन अगेन आप यू विल चेक द ट्रैफिक लाइट. अगर ये रेड और येलो है देन यू हैव टू वेट. अदरवाइज आप आगे फॉरवर्ड करें. देन अगेन यू हैव टू चेक इफ देर इज जंक्शन टर्न लेफ्ट. एंड अगर आप को हाउस नजर आ गया देन यू हैव टू स्टॉप. ठीक है. सो ऑलमोस्ट सिमिलर ही सूडो कोड हैं. यस. सो मनाहिल का भी ऑलमोस्ट सिमिलर सूडो कोड है. सो व्हाट वी डिड हियर इज दैट वी नो दैट रिपोर्ट जो है रिपोर्ट कैन नॉट अंडरस्टैंड द वर्बल कमांड्स. तो हमने उस फॉर्मेट में रखा है जो रिपोर्ट को समझ में आए. दैट इज सूडो कोड. ठीक है. हमने सूडो कोड में उसको अरेंज किया. एंड वी ऑल्सो नो के द रिपोर्ट डज नॉट थिंक लाइक अ वे जिस तरह हम सोचते हैं समझते हैं. ठीक है. सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट दैट वी शुड वी आउटलाइन ऑल द बेसिक डिटेल्स जो रिपोर्ट के लिए इम्पॉर्टेंट है इन ऑर्डर टू कम्प्लीट द टास्क. एंड द टास्क इज टू स्टार्ट फ्रॉम द शॉप एंड टू फिनिश इट एट योर हाउस. ठीक है. सो द मेन की टेक अवे फ्रॉम दिस सेशन इज दैट फ्रॉम दिस पर्टिकुलर एक्सरसाइज इज दैट समथिंग रिलेटिवली वेरी सिंपल लाइक राइटिंग एन इंस्ट्रक्शन कैन बिकम अ बिट कॉम्प्लेक्स. नॉट वेरी कॉम्प्लेक्स, अ बिट कॉम्प्लेक्स वेन यू आर टॉकिंग टू अ मशीन. एंड दैट्स बेसिकली इज अ चैलेंज ऑफ द कोड. द कंप्यूटर डज नॉट थिंक डोंट थिंक द सेम वे वी डू एंड वी डोंट अंडरस्टैंड एंड द रोबोट्स डू नॉट अंडरस्टैंड the world the same way we do. So our instruction have to be laid out in a careful order with enough information taki koi cheez miss na ho aur unko clearly samajh mein bhi aa jaye. So what we actually learned is is exercise ke through ke coding is just the act of giving instructions to the computer. It's nothing else or and giving instruction in a way ke aapke computer ko samajh mein aaye. So it should have all the basic details. And if you combine those instruction together it is called an algorithm. To bahut sare logon ne jo hai suna hoga ki Google ka apna algorithm hai and Facebook ka apna algorithm hai. To algorithm is koi bhi rocket science nahi hai. It simply is a coding file jisme ek बहुत सारी सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन जो हैं अवेलेबल हैं एंड उसको हम एल्गोरिथम कह रहे होते हैं. ठीक है. सो सो गूगल का एल्गोरिथम क्या है कि इफ यू सर्च एनीथिंग ऑन गूगल गूगल सर्च. ठीक है. अगर आप वेदर लिखते हैं या न्यूज लिखते हैं तो देयर एल्गोरिथम इज के आप अभी जिस करंट लोकेशन पे हैं आप जब न्यूज़ लिखते हैं तो वो आपको यूएस या लंदन या कहीं और की न्यूज़ नहीं ला के देता. वो आपको इधर पाकिस्तान की न्यूज़ ला के देगा या सराउंडिंग रीजन्स की ला के देगा. राइट. सो गूगल का एल्गोरिथम क्या करता है कि वो आपकी जो है आपकी करंट लोकेशन के हिसाब से आपको इन्फॉर्मेशन ला के दे रहा होता है. सिमिलरली वी हैव फेसबुक एल्गोरिथम्स. फेसबुक अगर सब ने देखा होगा कि फेसबुक पे वी हैव सजेशन
फ्रेंड सजेशंस, राइट? सो उसके पीछे भी एक अपना एल्गोरिथम चल रहा होता है, एंड दीज आर जस्ट सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन कि आपको कौन कौन से फ्रेंड सजेशन में नजर आएंगे. सो यू हैव कुछ वो लोग आ रहे होते हैं जो आपके पास म्यूचुअल्स में होते हैं, राइट? एंड कुछ ऐसे लोग आ रहे होते हैं जिन्होंने आपकी रिसेंटली प्रोफाइल विजिट की होती है, एंड वो आपको फिर सजेशंस में नजर आ जाते हैं. सो इट्स ऑल एन एल्गोरिथम जिसकी बेसिस पे आपको सजेशंस नजर आ रहे होते हैं. सो लेट्स टेक सम क्वेश्चंस. ऑलराइट, ठीक है. हफ्सा हैज आस्क्ड कि इसमें हम ग्रीन लाइट का नहीं बताएंगे कि ग्रीन लाइट है तो क्या करना है. सो अगर हमारे पास ट्रैफिक में तीन ही लाइट होती हैं, सही है? सो इफ़ वी हैव डिफाइंड ऑलरेडी कि रेड और येलो में आपने क्या करना है, सो इट्स ऑटोमेटिकली क्लियर कि ग्रीन में आपने जो है आगे ही बढ़ना है, ठीक है? इफ़ इट्स ग्रीन तो वो आगे चलता रहेगा, एंड इफ़ इट्स रेड और येलो देन इट विल वेट जब तक वो ग्रीन नहीं हो जाता, ठीक है? सो हम इसको इन डेप्थ ये वाले कॉन्सेप्ट को भी पढ़ेंगे कि इसको हम कंडीशनल फ्लो कहते हैं, और अभी हम आगे जाके लेटर ऑन स्लाइड्स में इसको और एक्सप्लोर भी करेंगे कि हम इसको किस तरह यूज करते हैं. ठीक है, बिफोर मूविंग ऑन टू आवर नेक्स्ट सेक्शन दैट इज द कॉमन कोडिंग कॉन्सेप्ट्स, अगर किसी के कोई क्वेश्चन है सो वी कैन टेक कपल ऑफ क्वेश्चन राइट नाउ, ठीक है? बिकॉज दिस सेक्शन इज एक्चुअली द मीट ऑफ द वर्कशॉप. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन है, एंड वी विल कवर ऑलमोस्ट ऑल द कॉन्सेप्ट जो आपको किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में जो है आप यूज करते हैं, ठीक है? सो आई थिंक हम अब जो है वो सर हमने लाइव स्टॉप कर दिया. यस तुबा, ठीक है, ठीक है. तो अगर आप आई वुड रिकमेंड के अगर आप अपनी वीडियोज़ ऑन कर सकते हैं, सो आई वुड इनक्रेज कि आप वीडियोज़ ऑन करें ताकि हम बेटर कम्युनिकेट कर सकें. इससे पहले हमने लाइव की वजह से जो है इसको स्टॉप कराया था. सो एनी वन कैन स्टार्ट वीडियोज़ ऑन करना चाहे, दे कैन डू इट, एंड अगर किसी के कोई क्वेश्चन हैं सो दे कैन ऑल्सो अनम्यूट और वो चैट पर भी पूछ सकते हैं. So a quick recap कि हमने अभी तक क्या किया है. We have discovered coding is something that is as simple as giving instructions, and we do it anyway. But for coding हमें कुछ चीज़ों का ख्याल रखना होता है, that is we need to lay out every basic details जो robot के लिए important है, and we have to break it down into tiny steps, ठीक है? If we do not have any questions हम आगे move on करते हैं to the common coding concepts. So for coding today we will be using Scratch. Jis tarah maine pehle mention kiya tha, Scratch is an MIT tool that is developed by MIT, or this tool is used for the beginners jinko coding seekhni hoti hai. I think it's a great tool for beginners. So अच्छा, मैंने इनिशियली लिंक शेयर किया था कि आप लोग स्क्रैच पे अपना अकाउंट क्रिएट बना कर लें, बट अगर किसी ने नहीं किया सो आई एम शेयरिंग द लिंक अगेन, ठीक है? तो आपको अकाउंट क्रिएट करने के लिए सबसे पहले इस वेबसाइट पे जाना होगा. मैं इसको चैट पे शेयर कर देती हूँ, ठीक है? जिसने नहीं किया वो इस वेबसाइट पर चला जाए, एंड टॉप पे बल्कि लेट मी शो यू एज वेल ज्वाइन स्क्रैच का बटन होगा, ठीक है? ठीक है, बिकॉज अभी हम जो है स्क्रैच ही एक्सप्लोर करेंगे. तो मैं अपने पास भी ओपन कर लेती हूँ. सो जिन्होंने नहीं ज्वाइन किया हुआ उनके पास यहाँ पे ज्वाइन स्क्रैच का बटन आ रहा होगा. आई हैव ऑलरेडी क्रिएटेड माई अकाउंट, तो मेरे पास नहीं आ रहा. So this is the Scratch interface. यहाँ पे आप अपने सारे projects
देख सकते हैं इट्स माय स्टफ. ठीक है, क्रिएट पे आप जाएंगे सो यू कैन क्रिएट अ न्यू प्रोजेक्ट. और अभी हम एक न्यू प्रोजेक्ट देख के उसको एक्सप्लोर करेंगे कि व्हाट स्क्रैच इज बेसिकली. ठीक है, इट्स क्रिएटिंग अ न्यू प्रोजेक्ट. All right, so this is what the interface look like. ठीक है, आपका जो बीच में एरिया है दैट इज द स्क्रिप्ट एरिया. यहाँ पे हम एक्चुअली में सारी कोडिंग करेंगे. जो मिडिल में एरिया है, ठीक है, ऑन द लेफ्ट साइड जहाँ पे आपको बॉक्सेस नजर आ रहे हैं, ये हमारा ब्लॉक पैलेट है. ठीक है, एंड यहाँ पे सारे कोड ब्लॉक्स होंगे विच इज एक्चुअली अ सूडो कोड. ठीक है, ये सारे सूडो कोड्स आपको उन्होंने बना के दिए हैं, जिस तरह मैंने एक्सरसाइज में शेयर किए थे. एंड वी हैव टू लिंक दीज ब्लॉक्स टुगेदर इन ऑर्डर टू मेक एन एप्लीकेशन. ठीक है, ऑन द राइट साइड दिस इज योर स्टेज एरिया. ठीक है, यहाँ पे आपको आप जो भी कोड करेंगे उसका रिजल्ट आपको यहाँ पे नजर आएगा, जहाँ पे कैट बनी हुई है. ठीक है, ये जो कैट है इट्स बेसिकली एन ऑब्जेक्ट जिसको आप जो है जिसके थ्रू आप कह सकते हैं कि इस पे आप सारी अपनी एक्टिविटी बेसिकली परफॉर्म करेंगे. सो आप जितनी भी एनिमेशन बनाएंगे, जो भी आप अपना प्रोजेक्ट क्रिएट करेंगे, वो इसको यूज करते हुए आप कर रहे होंगे. ठीक है, सो इन स्क्रैच दिस ऑब्जेक्ट इज ऑल्सो कॉल्ड स्प्राइट. ठीक है, इसको हम स्प्राइट कहते हैं और इस स्प्राइट के जितनी भी डिटेल्स हैं आपको यहाँ पे नीचे मिलेंगी. ठीक है, हम जिस तरह जैसे जैसे एक्सरसाइज करते रहेंगे आगे, हम इन डिटेल्स को भी एक्सप्लोर करेंगे कि इन डिटेल्स के साथ हम क्या कर सकते हैं. ठीक है, सो लेट्स डू अ क्विक एक्सरसाइज. हम एक छोटी सी एक्सरसाइज करते हैं जिसमें हम थोड़ा सा एक्सप्लोर कर लेंगे कि हम सो हम एक्सप्लोर कर लेंगे कि व्हाट वी हैव व्हाट दिस टूल लुक्स लाइक. ठीक है, सो अच्छा यहाँ पे जो टॉप पे बटन है, सो द ग्रीन बटन इज बेसिकली जो भी हम यहाँ पे बीच में कोड लिखेंगे इट्स यूज टू स्टार्ट दैट कोड, और हम रेड बटन से कोड को एंड स्टॉप करेंगे. ठीक है, तो यहाँ पे हम सबसे पहले इवेंट्स पे जाते हैं. ठीक है, एंड हमने सबसे पहला जो ये ब्लॉक यहाँ पे ऐड किया है दैट इज कि हम चाह रहे हैं कि हमारा कोड एग्जीक्यूट होना तभी स्टार्ट हो व्हेन वी क्लिक दिस ग्रीन फ्लैग. ठीक है, सो इसलिए हमने रिमेम्बर कि हमें हर एक छोटी छोटी चीज बतानी है इसको. सो हमने बता दिया कि आपने कोड स्टार्ट कब करना है. ठीक है, नेक्स्ट वी वॉन्ट, हमारा मेन गोल है कि हमारे पास जो कैट है, लेट्स से इट्स स्क्रैच, इसको इस कैट का नाम इज Let's say हमें स्क्रैच को जो है आगे मूव कराना है. ठीक है, सो वॉट वी विल डू इज कि हम मोशन पे जाएंगे. ठीक है, यहाँ पे जो है सारे मोशन रिलेटेड जो है आपके पास ब्लॉक्स हैं, एंड वी विल से कि ठीक है इस कैट को मूव करो, एंड हम 10 स्टेप के बजाय जो है लेट्स से हम इसको कहते हैं 100 स्टेप. ऑल राइट, एंड लेट्स जस्ट क्लिक द गो बटन, और ये जो है ठीक है, ये जो है आपकी कैट को मूव करिए. इट्स अ बेसिक सिंपल कोड, और ये जो है आपका आपकी कैट आप लोगों को स्क्रीन नजर आ रही है. Sorry for interrupting. It's just that thoda sa jo hai na, wo I think delay aa raha hai, probably because of the internet issues. To itna clarity se nazar nahi aa raha ki aap exactly kahan click kar rahe ho. That's okay. The only problem. Yeah, thank you. No problem. Actually, let me share my screen again. Isme, I think isme animation hai. To animation pe zoom thoda sa problem karta hai. आई होप थोड़ा सा बेटर हो. सो वट आई जस्ट डेट के मैं चाह रही हूँ कि हमारी जो कैट है वो 100 स्टेप्स आगे करे. सो वट आई डेट कि मैंने यहाँ पे एक बटन, यहाँ पे एक ब्लॉक
ड्रॉप किया है विच सेज के हमारा कोड सिर्फ तभी एग्जीक्यूट हो जब हम इस बटन पे क्लिक करें. ठीक है, देर आर अदर वेज एज वेल. जब आप चाहते हैं कि आपकी ऐप स्टार्ट हो वो हम आगे एक्सप्लोर करेंगे, लेकिन राइट नाउ वी वांट कि हमारा कोड सिर्फ तब एग्जीक्यूट हो व्हेन वी क्लिक ऑन दिस ग्रीन फ्लैग. एंड देन वी लेट्स से वी विल ऐड अनदर ब्लॉक जिसमें हम कहते हैं कि से हेलो. ठीक है, ठीक है. सो हमने अभी तक क्या किया कि हमने एक सूडो कोड लिखा है जिसमें हम कह रहे हैं कि हमारा कोड एग्जीक्यूट हो जो हमारी स्प्राइट है दैट विल से वेलकम टू द वर्कशॉप, ये 3 सेकंड तक जो है ये मैसेज डिस्प्ले हो एंड उसके बाद जो है कैट 10 स्टेप्स आगे मूव फॉरवर्ड करता है. ठीक है, तो हम इस पर क्लिक करते हैं. सो इट सेज वेलकम टू द वर्कशॉप and then it the cat moves forward. So this is a basically tool jo hum jisko use karte hue apni ek puri fully functional app bana rahe honge. theek hai, and ye wala jo demo tha it's just to demonstrate ki aap is interface se familiar ho jaye hum isko kis tarah use kar rahe honge. theek hai, so let's go back to our presentation. theek hai, राइट. सो नेक्स्ट वी विल सी के हमारा जो है कोड एक्चुअली में किस तरह रन हो रहा होता है. ठीक है, ठीक है, कोड रन करने के जो प्रोसेस है उसको हम एग्जीक्यूट भी कह रहे होते हैं. सो एग्जीक्यूट और कोड रन इज सेम एज रनिंग योर कोड ऑन योर कंप्यूटर. ठीक है, और हम कोड एक्चुअली में रन किस तरह होते हैं. सो जब आप अपना कोड चलाते हैं तो आपका कोड सबसे पहले लेफ्ट टू राइट कैरेक्टर बाय कैरेक्टर रीड होते हैं एंड वंस आपकी एक लाइन रीड हो जाए देन इट गोज़ फ्रॉम टॉप टू बॉटम. ठीक है, सो आपका पहले लेफ्ट टू राइट कैरेक्टर रीड होता है एंड देन लाइन बाय लाइन आपका जो है कोड रीड हो रहा होता है. इसको हम एग्जांपल के साथ देखते हैं. सो बेसिकली दिस इज़ माय कोड. ठीक है, इट्स अ कोड इन सिंपल जावास्क्रिप्ट एंड इस कोड का पर्पस ये है कि ये जो ब्लू में जो भी स्ट्रिंग लिखा हुआ है, ब्लू में जो भी सेंटेंस लिखा हुआ है, ये बेसिकली इसको प्रिंट कराएगा. ठीक है, एंड ये कोड बेसिकली प्रिंट कैसे होगा, इस कोड का आउटपुट क्या होगा, इस कोड का रिजल्ट क्या होगा, ये हम अभी देखते हैं. सो बेसिकली इस जो कोड हमने मेंशन किया है उसका आउटपुट इज दिस, हेलो माय नेम इज तूबा. एंड व्हेन वी सी के ये एग्जैक्टली एग्जीक्यूट कैसे हुआ है, सो सबसे पहले इसने फर्स्ट लाइन रीड की देयर इज कंसोल डॉट लॉग हेलो एंड उसका जो भी रिजल्ट था उसने प्रिंट करा दिया. देन नेक्स्ट लाइन रीड हुई एंड देन फाइनल लाइन रीड हुई. तो ये लाइन बाय लाइन आपका जो है कोड एग्जीक्यूट हो रहा होता है. ठीक है, इसकी भी हम एक क्विक एग्जाम्पल देख लेते हैं ताकि आप थोड़ा सा और फेमिलियर हो जाए विथ द इंटरफेस. ठीक है, आई गो बैक. ठीक है, मैं ये सारी चीज़ें हटा देती हूँ. ठीक है, मैं इसको यहाँ पे रखती हूँ एंड लेट्स से हम कहते हैं कि हम यहाँ पे मैसेज लिखते हैं. ठीक है, सो हम फर्स्ट मैसेज को एज इट इज रखते हैं. Then we say 3. We'll drop another box.
three, two. लेट्स सी कि आप इसका जो है आउटपुट क्या होता है. मैं कैट को फिर पीछे कर लेती हूँ. एंड व्हेन आई स्टार्ट दिस कोड तो आप देखें टू आया, वन आया एंड देन गो. ठीक है, मैं इसको अगेन रिपीट करती हूँ एंड लेट्स सी कि इसमें क्या मिस्टेक है. किसी ने नोटिस किया कि एक्चुअली में इसमें क्या प्रॉब्लम क्या हो रही है? I'm not sure clearly आपको एनिमेशन नजर भी आ रही है या नहीं आ रही है. सहार, आप कंफर्म करेंगे कि एनिमेशन क्लियर नजर आ रही है या डिले के साथ आ रही है? डिले आ रहा है. ज्यादा डिले आ रहा है. All right. I think animation तो मतलब delay नहीं आ रहा है, but it's not clear, it's blurred. हाँ, because I think कुछ भी moving चीज होती है तो zoom I think problem create करता है. Can you please repeat these steps? Yes, sure. I'm trying to change my internet ताकि शायद internet का problem है तो आपका ये delay वाला problem resolve. So what I did, जो हूँ आपको सीक्वेंस बताना चाह रही हूँ कि किस तरह सीक्वेंस में एग्जीक्यूट हो रहा है कोड. सो मैंने जो है डिफरेंट ब्लॉक्स आपस में कनेक्ट किए हैं. सो फर्स्ट वन इज के आपका कोड एग्जीक्यूट कैसे होगा. देन आई हैव एडेड अ सेव ब्लॉक जिसमें मैंने लिखा है वेलकम टू वर्कशॉप. देन अनदर सेव ब्लॉक जिसमें मैंने लिखा है टू एंड देन सेव ब्लॉक टू एंड देन वन एंड देन गो. ठीक है, ये वाला थिंक ब्लॉक है. ये भी मैसेज प्रिंट करते हैं लेकिन थोड़ा सा डिफरेंट फॉर्मेट में करते हैं. ठीक है, एंड इफ यू नोटिस अगर यहाँ पे आप रिजल्ट देखें कैट का, सो यहाँ पे जो ऊपर डायलॉग बॉक्स आ रहा है उसमें वेलकम टू द वर्कशॉप मैसेज नहीं आ रहा, वो डायरेक्टली टू सॉरी थ्री टू वन से स्टार्ट कर रहा है. मैं इसको वापस से अगर इसको रन करूँ सहर, कैन यू कंफर्म कि अभी भी डिले आ रहे हैं इसमें? या इट्स बेटर नाउ? इट्स बेटर नाउ. ठीक है ठीक है ठीक है. सो मैं आप लोगों को यहाँ पे ये जो है दिखाना चाहती थी कि मैंने ऊपर सबसे टॉप पे लिखा हुआ है वेलकम टू द वर्कशॉप, लेकिन इफ़ यू नोटिस द रिजल्ट जो आप अपने रिजल्ट स्टेज स्क्रीन पे देख सकते हैं कि ये डायरेक्टली स्टार्ट करे थ्री टू वन से. सो डज एनी वन नो कि इस तरह क्यों कर रहा है जबकि मैंने लिखा हुआ भी है कि वेलकम टू द वर्कशॉप सबसे पहले प्रिंट हो? इसकी कहीं ये वजह तो नहीं है कि बाकी सारे इंस्ट्रक्शंस में टाइम लिखा हुआ है लेकिन फर्स्ट इंस्ट्रक्शन में देयर इज नो मेंशन ऑफ द टाइम? एग्जैक्टली एग्जैक्टली. सो ओके, सो हमने बाकी वाले उसमें लिखा हुआ है कि
इसको अगर हम रिमूव कर लें ठीक है एंड देन हम इसको चलाएं तो ये आपको मैसेज डिस्प्ले कर रहा है. बट क्योंकि हमने यहाँ पे इसको आइडेंटिफाई मेंशन नहीं किया हुआ कि इस मैसेज को कितनी देर तक स्टे करना है ऑन द स्क्रीन, तो फौरन ही जो है विद इन सेकेंड्स वो नेक्स्ट मैसेज में मूव हो रहा है एंड इट्स नॉट नोटिसेबल कि वो मैसेज नज़र भी आ रहा है या नहीं आ रहा ठीक है. सो टू रिजॉल्व दिस इशू ठीक है, ये एक हमारे पास मसला आया है तो हम इसको किस तरह रिजॉल्व करेंगे. वन वे इज़ कि आप यही वाला मैसेज यूज़ करें एंड इसमें आप लिख देंगे 2 सेकेंड्स तक आप वेट करें ठीक है. लेकिन इसके अलावा आप जो हैं देयर इज अनदर ब्लॉक यस सो देयर इज अनदर ब्लॉक कि आप यहाँ पे वेट भी कर सकते हैं ठीक है. आप जो है थोड़ा सा टाइमर लगा सकते हैं कि वेट फॉर 2 सेकेंड्स ये मैसेज आए देन वेट करें 2 सेकेंड्स एंड देन जो है आप अपना नेक्स्ट मैसेज क्रिएट करें. नाउ लेट्स सी के व्हाट इज हैपनिंग ठीक है. अब आपका वेलकम टू वर्कशॉप आया 3 2 एंड देन गो ठीक है. सो ये छोटी सी एक्सरसाइज इसलिए है कि आप एक दो ऑप्शंस और एक्सप्लोर करें ताकि जब हम आगे प्रॉपर प्रोग्राम की तरफ आए प्रॉपर एक कोई टास्क की तरफ आए तो आपको पता हो कि आपके पास एक वेट ऑप्शन भी है जिसको आप यूज कर सकते हैं इन ऑर्डर टू वेट फॉर फ्यू सेकेंड्स एंड देन आप अपना जो है नेक्स्ट जो भी टास्क है उसको एग्जीक्यूट करें ठीक है. सो नेक्स्ट वी विल बी कवरिंग बग्स ठीक है. नाउ व्हाट आर द बग्स इन encoding. So bugs is simply the problem or the mistake जो हमारे code में हो ठीक है. जिस तरह अभी इससे पहले वाला जो हमारा हमने exercise कर रहे थे उसमें क्या problem था कि हमारा message print नहीं हो रहा था. So that is the bug in our code and the process of searching the bug and fixing it is called debugging ठीक है. तो initially इससे पहले वाली exercise में हमारे पास bug था कि हमारा message print नहीं हो रहा था and then हमने उसको देखा कि क्यों नहीं हो रहा. one of the participants identified कि उसमें timer नहीं लगा हुआ. तो ये जो हमने process किया ठीक है and इसमें हमारे participants ने help की so that is called debugging ठीक है. कि हम किस तरह bug को fix करें. तो देर आर डिफरेंट टाइप ऑफ बग्स जो हमारे पास कोडिंग में आ सकते हैं. देर आर मेनी टाइप्स ऑफ बग एक्चुअली. लेकिन जो 3 तरह के बहुत कॉमन बग्स होते हैं जो यूजली बिगनर्स को आ रहे होते हैं. द फर्स्ट वन इज टाइपो ठीक है. टाइपो इज नॉर्मली जिस तरह हम कोई भी मैसेज लिखते हुए हमसे टाइपिंग मिस्टेक हो जाती है. सो यहाँ पे मैं नाम प्रिंट करा रही हूँ. माई नेम इज तुबा लेकिन मैंने ए के बजाय जो है गलती से @ आ गया या आई के बजाय जो है एक्सक्लेमेशन मार्क आ गया. सो दिस इज द टाइप ऑफ बग ठीक है. एक और चीज है द नेक्स्ट टाइप ऑफ बग इज द सिंटेक्स एरर ठीक है. सॉरी ठीक है. सो सिंटेक्स एरर क्या है बेसिकली. सिंटेक्स एरर व्हाट इज सिंटेक्स. सिंटेक्स इज द वे जिसमें आप जिस तरह आप कोडिंग लिखते हैं ठीक है. कोडिंग का एक प्रॉपर अपना वेल डिफाइंड फॉर्मेट है एंड आप उसी में कोड लिख रहे होते हैं ठीक है. एंड अगर उस वेल डिफाइंड फॉर्मेट में आपको मिस्टेक कर देते हैं सो दैट इज़ अ सिंटेक्स एरर ठीक है. सो जब भी आप कंसोल डॉट लॉग करेंगे, ये कंसोल डॉट लॉग जो है ये जावास्क्रिप्ट एक लैंग्वेज है जिसमें आप प्रिंट कराने के लिए यूज़ कर रहे होते हैं ठीक है. तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट फॉर दिस कि आप उसके में 2 ब्रैकेट्स लगाएं. अगर वो ब्रैकेट्स मिसिंग है जिस तरह यहाँ पे मिसिंग है तो दैट मीन्स कि आपका सिंटेक्स एरर है. एंड द थर्ड वन इज अनवांटेड बिहेवियर ठीक है. अनवांटेड बिहेवियर क्या होता है. जो अभी हमारे पास इससे पहले वाली एक्सरसाइज में जो एरर आया था दैट वाज अनवांटेड बिहेवियर ठीक है. हमने काम ठीक किया हुआ था लेकिन जिस तरह हम चाह रहे थे कि हमारा रिजल्ट प्रिंट हो उस तरह आ नहीं रहा था ठीक है. तो जो आपका जो आपका एक्सपेक्टेड बिहेवियर है अगर उससे थोड़ा सा डिफरेंट आपका आउटपुट आता है एंड आपने सारा काम ठीक किया हुआ है तो दैट इज द अनवांटेड बिहेवियर एंड इट्स वन ऑफ द टाइप ऑफ बग्स जो हम यूजली फेस कर रहे होते हैं स्पेशली व्हेन वी आर अ बिगिनर ठीक है.
एंड एज अ कोडर इट्स वेरी इंपॉर्टेंट स्पेशली इफ यू आर अ बिगनर कि आप अपना कोड लिखें एंड इसको फ्रिक्वेंटली टेस्ट करें, कोड करें इसको टेस्ट करें, ठीक है. मेक इट अ हैबिट कि आप छोटा सा कोड लिखें एंड उसको फॉरन टेस्ट करें, बजाय इसके कि आप अपना सारा कोड लिख करें फिर उसको एक दफ़ा टेस्ट करें, ठीक है. अगर आप सारा कोड एक साथ लिख के टेस्ट करेंगे सो व्हाट विल हैपन कि आपके पास 100 लाइंस ऑफ कोड है एंड अगर कोई बग आता है तो आपको इंडिविजुअली, बिकॉज वी हैव सीन के लाइन बाय लाइन हमारा कोड एग्जीक्यूट हो रहा है, तो हमें इंडिविजुअली हर लाइन को देखना पड़ेगा कि किस लाइन में प्रॉब्लम है एंड देन वी हैव टू रिजॉल्व इट, एंड ये थोड़ा टायरिंग काम हो जाएगा, ठीक है. वी हैव फ्यूचर ठीक है. अच्छा टाइपो एरर आप कह सकते हैं कि सिमिलर सेम भी है बट इट्स ऑल्सो पर एक तरह से वो डिफरेंट भी है. डिफरेंट इन द सेंस कि आप जब इस वाली लाइन को प्रिंट कराएंगे तो आपके पास कोई जावास्क्रिप्ट का एरर नहीं आएगा, ठीक है. ये आपने कोई टेक्स्ट में मिस्टेक कर दी है, लाइक तूबा का आपने नाम गलत लिख दिया है, ठीक है. फॉर इंस्टेंस आप फेसबुक में जब आप लॉग इन करते हैं देन आप टॉप पे, आई थिंक टॉप राइट पे आपका नाम नज़र आ रहा होता है, ठीक है. अगर डेवलपर ने उधर नाम प्रिंट कराते जो है एक प्लस का साइन डाल दिया, ठीक है, तो आप जब भी लॉग इन कर रहे होंगे अपने उस पे फेसबुक पे तो आपके पास एक एडिशनल प्लस नज़र आ रहा होगा, ठीक है, विच इज़ अ टाइपो एरर के आपके पास आ गया. ये वैसे सेम है, आप कह सकते हैं सेम भी हैं एक तरह से, लेकिन मैं टाइपो एरर क्योंकि जब आप कोई स्ट्रिंग में या कोई आप मैसेज प्रिंट कराते वक्त कोई मिस्टेक कर रहे हैं दैट इज टाइपो एरर. एंड सिंटेक्स में स्पेसिफिकली उसको कह रही हूँ कि जो वेल डिफाइंड आपको फॉर्मेट है जिसमें आप कोडिंग कर रहे हैं या कोई कोडिंग का वेल डिफाइंड फॉर्मेट है उसमें आप कुछ मिस करते हैं तो मैं उसको सिंटेक्स एरर कह रही हूँ, ठीक है. ठीक है. सो देयर इज अ टिप फॉर यू कि अगर मूविंग फॉरवर्ड के हम आगे जो भी एक्सरसाइज करेंगे एंड मे बी लेटर ऑन अगर आप कोई भी काम कर रहे हैं सो एज अ बिगनर इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप अपना काम जो है फ्रिक्वेंटली एंड रेगुलरली टेस्ट करें एंड नॉट वेट कि आपका पूरा काम कंप्लीट हो जाए एंड देन आप उसको जो है टेस्ट करें. ठीक है. अगर यहाँ पे किसी का भी क्वेश्चंस हैं तो वो मुझसे पूछ सकते हैं एंड देन वी विल स्टार्ट विद अनदर कॉमन कॉन्सेप्ट ऑफ कोडिंग. क्या मैं चैट भी देख लेती हूँ. राइट ठीक है. नेक्स्ट हमारे पास जो कॉन्सेप्ट है दैट इज कॉमन डेटा टाइप्स. कोडिंग में देर आर डिफरेंट डेटा टाइप्स. नंबर है हमारे पास, स्ट्रिंग्स है, बूलियन है. एंड ये डेटा टाइप्स क्या हैं, जिस तरह हमारे पास आई थिंक मैथ्स में भी वैसे भी हमारे पास अल्फाबेट्स हैं, नंबर्स हैं, ठीक है. इन इस डेटा को स्टोर करने के लिए हम डिफरेंट हमारे पास डेटा टाइप्स होती हैं कोडिंग, ताकि हम डेटा को अपने पास सेव कर सकें. एंड ये जो डेटा टाइप्स हैं देर इसके अलावा भी बहुत सारी डेटा टाइप्स होती हैं, लेकिन ये तीन डेटा टाइप्स ऐसी हैं जो ऑलमोस्ट हर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में है एंड हम इसको फ्रीक्वेंटली यूज कर रहे होते हैं. सो जो लास्ट डेटा टाइप है दैट इज बूलियन. ये तो आई थिंक कोई ऐसी एप्लीकेशन नहीं होगी जिसमें ये डेटा टाइप यूज ना हुआ वो. ये इतना पावरफुल, बहुत ही सिंपल सा लेकिन बहुत पावरफुल डेटा टाइप है, ठीक है. सो फॉर नंबर्स, जो नंबर की डेटा टाइप है उसमें हम इंटीजर स्टोर करते हैं. सो एवरी थिंग दैट इज नंबर, चाहे वो क्वान्टिटी हो, प्राइस हो या करेंसी हो, डेट टाइम हो, जो भी नंबर न्यूमेरिक आपका डेटा होगा वी विल स्टोर दैट डेटा इन नंबर्स, ठीक है. स्ट्रिंग में यूजली हम सेंटेंस एंड मैसेजेस स्टोर कर रहे होते हैं, लाइक वेलकम टू दिस सेशन, या उसके अलावा किसी का नाम है, तूबा, या कुछ भी और चीज़ है वो हम स्ट्रिंग्स में स्टोर कर रहे होते हैं. एंड बूलियन इज़ फॉर ट्रू एंड फॉल्स. ट्रू एंड फॉल्स क्या है, इट्स ट्रू एंड फॉल्स बेसिकली अगर कोई चीज़, कोई कंडीशन आपकी फुलफिल हो रही है तो हम उसमें ट्रू यूज़ कर रहे होते हैं, और अगर कोई कंडीशन फेल हो रही है तो हम उसमें फॉल्स यूज़ कर रहे होते हैं. सो हम इसको एक एग्जाम्पल से समझ लेते हैं.
सो फॉर इंस्टेंस मैं एक प्रोग्राम लिख रही हूँ, ठीक है, मैं कोड कर रही हूँ और इसमें मैं मुझे मुझे जो है ये स्टोर करना है कि आज वर्कशॉप कितने पार्टिसिपेंट्स ने अटेंड किया है, ठीक है. तो ये जो पार्टिसिपेंट्स का काउंट है मैं इसको नंबर्स डेटा टाइप में स्टोर कर रही हूँ. एंड इफ आई वॉन्ट टू से कि तूबा क्या कॉन्टेंट डिलीवर कर रही है और मे बी क्या वर्कशॉप का नाम किया है, सो इसको मैं जो हूँ स्ट्रिंग डेटा टाइप में स्टोर कर रही हूँ. एंड इफ आई वॉन्ट टू सी के लेट्स से मुस्कान मुस्कान ने क्लास अटेंड की है या नहीं की अटेंड, ठीक है, तो अगर मुस्कान ने क्लास अटेंड की है तो इसका मतलब है ये करेक्ट है. तो इसको मैं बूलियन में सेव कर रही हूँ और मैं इसके अगेंस्ट ट्रू लिख रही हूँ. एंड अगर मुस्कान ने क्लास अटेंड नहीं की विच इज़ फॉल्स, तो फिर मैं उसके अगेंस्ट फॉल्स सेव करूँगी. तो ये वाली कंडीशन जो है मैं बूलियन, इसके लिए मैं बूलियन डेटा टाइप यूज़ कर रही हूँ, राइट. सो दीज डेटा टाइप आर वेरी इंपॉर्टेंट इन कोडिंग. इसके थ्रू हम ईजिली डेटा को मैनिपुलेट कर सकते हैं और इसको डेटा को आप क्रिएटिवली एंड क्विकली यूज़ कर सकते हैं. सो आप डेटा टाइप में कोई भी वैल्यू असाइन कर सकते हैं, ठीक है, आप डेटा टाइप की कोई भी वैल्यू को मॉडिफाई कर सकते हैं, ठीक है, आप कंपेरिजन के लिए यूज़ कर सकते हैं एंड इवन आप डेटा को स्टोर करने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं. कोई भी कुछ भी आपको स्टोर करना है, लाइक वर्कशॉप की इन्फॉर्मेशन स्टोर करनी है, तो उसके लिए आप जो है डेटा को स्टोर करें. अगर आपने उसमें कोई वैल्यूज चेंज करने हैं तो आप उसको चेंज भी कर सकते हैं एंड देन उसको उसमें आप कोई भी कंपैरिजन भी कर सकते हैं. इसको हम मजीद अभी अपनी एक्सरसाइज में जो है देखेंगे कि हम किस तरह डेटा टाइप यूज़ करते हैं, ठीक है. नेक्स्ट वी हैव अर्थमेटिक ऑपरेटर्स, ठीक है. सो इनिशियली जो कंप्यूटर्स हमने बनाए थे, कंप्यूटर्स जो फर्स्ट कंप्यूटर जो क्रिएट हुआ था वो इसीलिए हुआ था ताकि आप जो आपके जो जितने भी मैथमेटिकल ऑपरेशंस हैं उसको किस तरह ईजिली एंड क्विकली सॉल्व करें, ठीक है. और इसी वजह से आपका जो फर्स्ट कंप्यूटर इन्वेंट हुआ था वो इसलिए हुआ था, ठीक है. सो तो वो जितने भी सारे मैथमेटिकल ऑपरेशंस हैं जो आप कैलकुलेटर में कर सकते हैं वो आप कोडिंग के थ्रू भी कर सकते हैं, ठीक है, बी एट स्क्वायर रूट या डिवीजन या मल्टीप्लिकेशन या कोई भी चीज़ें हैं, आप वो सारी चीज़ें जो हैं कोडिंग के थ्रू कर सकते हैं. एंड आपके पास कुछ अर्थमेटिक ऑपरेटर्स होते हैं, कुछ लॉजिकल ऑपरेटर्स होते हैं एंड कुछ कंपेरिजन ऑपरेटर्स होते हैं जिनको हम इस सेक्शन में कवर कर रहे होंगे, ठीक है. सो हमारे पास डिफरेंट अर्थमेटिक ऑपरेटर्स हैं, हम पहले उसको देखते हैं जो मैथमेटिकल ऑपरेशंस के लिए यूज हो रहते हैं. द फर्स्ट वन इज एडिशन, ठीक है. मैथ्स की तरह भी इफ़ यू वांट टू ऐड टू नंबर्स तो आप प्लस का साइन यूज करेंगे टू परफॉर्म एडिशन ऑपरेशन, ठीक है. देन वी हैव सब्ट्रैक्शन. सब्ट्रैक्शन के लिए अगेन मैथ्स की तरह वी विल यूज माइनस और हाइफिन का साइन ताकि हम सब्ट्रैक्शन परफॉर्म कर सकें. फॉर मल्टीप्लीकेशन वी हैव स्टेरिक. क्रॉस नहीं होता हमारे पास, स्टेरिक है तो वी यूज स्टेरिक. एंड फॉर डिविजन वी यूज फॉरवर्ड स्लैश, ठीक है. सो ये सारे हमारे पास अर्थमेटिक ऑपरेशन है जो बेसिक हम यूज कर रहे होते हैं. देन वी हैव कंपेरिजन ऑपरेटर्स, ठीक है. तो मैथ्स में जिस तरह आप ग्रेटर देन लेस देन यूज कर रहे होते हैं, सो सिमिलरली इन कोडिंग वी हैव द सेम ऑपरेटर्स जो आप यहाँ पे भी यूज कर सकते हैं. 200 इज ग्रेटर देन 40, ट्रू, लेस देन, सेम हम लेस देन के लिए भी वो साइन कर रहे होते हैं. ग्रेटर देन इक्वल टू, जिस तरह मैथ्स में हमारे पास ग्रेटर देन इक्वल टू होता है, इसका भी सेम वही पर्पज़ है. एंड देन लेस देन इक्वल टू, ठीक है. इफ़ यू नोटिस कि ये हमारे पास लॉजिकल ऑपरेटर्स हैं, ये जितने भी लॉजिकल ऑपरेटर्स हैं उन सबका जो रिजल्ट है इट्स बूलियन, ठीक है. या तो ये ट्रू है या ये फॉल्स है, ठीक है. अगर आपकी ये कंडीशन फुलफिल हो रही है, करेक्ट है, तो ये आपको ट्रू रिटर्न करेगा. ट्रू इज अ बूलियन डेटा टाइप. एंड अगर आपकी ये कंडीशन फुलफिल नहीं हो रही तो इट विल रिटर्न फॉल्स, विच इज जो बता रहे कि नहीं आपकी फुलफिल नहीं हो रही, इट्स अ नेगेटिव एक्सप्रेशन, तो ये आपको फॉल्स रिटर्न करेगा, ठीक है. एंड सिमिलरली वी ऑल्सो हैव नॉट इक्वल टू, कि अगर हमें चेक करना है कि दो कोई भी चीज़ें इक्वल हैं, एक जैसी हैं, तो हम जो हैं या एक जैसी नहीं है तो हम नॉट का साइन लगाते हैं. अगर नहीं है तो हम नॉट का साइन लगाते हैं, और अगर इक्वल हैं तो उसके लिए हम डबल इक्वल का साइन लगाते हैं. वो अभी हम स्लाइड पे देखेंगे, ठीक है.
सो वी हैव सीन अर्थमेटिक ऑपरेटर्स, हमने अभी लॉजिकल ऑपरेटर सॉरी हमने अभी कंपैरिजन ऑपरेटर्स देखे, अब हम देखेंगे अपने लॉजिकल ऑपरेटर्स. ठीक है, सो फॉर लॉजिकल ऑपरेटर्स हमारे पास दो तरह के जो हैं लॉजिकल ऑपरेटर्स होते हैं. फर्स्ट वन इज एंड द नेक्स्ट वन इज और. ठीक है, एंड जिस तरह इंग्लिश का वर्ड है कि अगर दो चीज़ें ट्रू हैं तो आपका जो रिजल्ट है वो ट्रू है. ठीक है, सो आपके पास जो यहाँ पे कंडीशन लिखी हुई है दैट सेज 5.5 एंड 10 इज लेस देन 50. ठीक है, तो इसका मतलब है आपका 5.5 भी जो है 50 से छोटा होना चाहिए और 10 भी 50 से छोटा होना चाहिए, तभी आपके पास जो है ट्रू रिटर्न होगा. ठीक है, एंड और का मतलब ये इन दोनों में से कोई एक भी कंडीशन अगर आपकी ट्रू हो जाती है तो आपके पास जो ट्रू आएगा, अदरवाइज आपके पास फॉल्स आएगा. ठीक है, सो डॉग्स और कैट्स इज इक्वल टू बर्ड्स. अगर ये ट्रू है तो यहाँ पे ट्रू आएगा, लेकिन दोनों में से कोई भी ट्रू नहीं है तो यहाँ पे फॉल्स आएगा. अगर मैं इसको जो हूँ अगर मैं इसको इस तरह लिखती हूँ कि बर्ड्स यहाँ पे ठीक है, अगर मैं यहाँ पे डॉग के बजाय जो है यहाँ पे बर्ड ही लिखती. ठीक है, ठीक है, और मैं करती बर्ड्स और कैट्स इज़ीक्वल टू बर्ड्स, तो यहाँ पे क्या आंसर आने चाहिए थे, यहाँ पे फिर ट्रू आपके पास आंसर आता, क्योंकि इन दोनों में से कोई एक भी कंडीशन अगर आपकी फुलफिल हो जाए तो आपका जो है कंडीशन ट्रू हो जाएगी. ये इसमें अगर किसी को कोई कन्फ्यूजन है तो वो पूछ सकते हैं, मैं चैट भी देख लेती हूँ. ठीक है, यस, सो आपके जो ये वाले ऑपरेटर्स थे इससे पहले ग्रेटर देन एंड लेस देन, दे आर बेसिकली योर कंपैरिजन ऑपरेटर्स. ठीक है, आप कंपेयर कर रहे हैं कि कोई एक नंबर छोटा तो नहीं है दूसरे नंबर से, बड़ा तो नहीं है, इक्वल तो नहीं है, नॉट इक्वल टू नहीं है. ठीक है, सो यस दे आर कॉल्ड कंपैरिजन ऑपरेटर्स. ठीक है, आई होप सबको ये क्लियर होगा ये वाला. ठीक है, आमना का एक क्वेश्चन है, सॉरी मैंने अभी पार्टिसिपेंट देखा. आमना आपने हैंड रेस किया हुआ है, सॉरी बाय मिस्टेक. ऑलराइट, ठीक है, ठीक है, अच्छा, सो अगर आप यहाँ पे नोटिस करें तो हम लोगों ने डबल इक्वल टू यूज़ किया हुआ है. ठीक है, वी हैवन यूज सिंगल इक्वल. ठीक है, सो सिंगल इक्वल हम तब यूज़ करते हैं जब हमें कोई वैल्यू असाइन करनी होती है. ठीक है, ये मैं आगे आपको बताऊंगी कि वैल्यू असाइन का क्या मतलब है, लेकिन अगर हमें किसी दो वैल्यूज़ को कंपेयर करना है. ठीक है, कैट्स क्या बर्ड्स के इक्वल हैं या फाइव इज इक्वल टू फाइव, अगर हमें दो चीज़ों को कंपेयर करना है तो हम उसके लिए डबल इक्वल टू यूज़ करते हैं एंड इट इज़ कॉल्ड इक्वालिटी ऑपरेटर. ठीक है, इसका मतलब है हम दो चीज़ों को कंपेयर कर रहे हैं. ठीक है, नेक्स्ट वी हैव लूप्स. ठीक है, हम अर्थमेटिक ऑपरेटर की जो है एग्जाम्पल अभी नहीं करते. ठीक है, हम एक साथ ही जो है लूप्स के बाद हम एग्जाम्पल करेंगे, बल्कि लेट मी क्विकली शेयर अर्थमेटिक ऑपरेटर्स भी ताकि. ठीक है, मैं इस सब को जो हूँ यहाँ पे डिलीट का ऑप्शन नहीं है. ठीक है, मैं इस सब को यहाँ से हटा दूँगी और बस आपको क्विकली बता दूँ कि अर्थमेटिक ऑपरेटर्स हमें यहाँ पे कहाँ पे मिलेंगे. ठीक है, सो हमारे पास यहाँ पे ऑपरेटर्स हैं ग्रीन टैब में, एंड हमारे पास यहाँ पे बहुत सारे डिफरेंट ऑपरेटर्स हैं, लाइक ये प्लस का है, देन वी हैव माइनस ऑपरेटर, जितने भी अभी हमने ऑपरेटर पढ़े हैं, मल्टीप्लाई एंड डिवाइड. ठीक है, एंड ऑपरेटर को प्रिंट करने के लिए तो लेट्स से हमने जो है यहाँ पे किया, एंड इसको हम यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करते हैं. ठीक है, सो बी से 5 + 5. ठीक है, एंड जब हम इसको रन करेंगे तो इट विल शो अस द रिजल्ट के 5 + 5 का आंसर क्या है. ठीक है, एंड सिमिलरली वी कैन यूज माइनस ऑपरेटर, मल्टीप्लाई ऑपरेटर. ठीक है, एंड वी ऑल्सो हैव ग्रेटर देन एंड इक्वल टू ऑपरेटर्स. ग्रेटर देन यस, ग्रेटर देन ऑपरेटर, तो अगर मैं इसमें लिखती हूँ
ठीक है. इफ 10 इज ग्रेटर देन 50 तो इट्स अ फॉल्स स्टेटमेंट, इसलिए यहाँ पे फॉल्स आ गया. ठीक है, और अगर हम इसको ट्रू स्टेटमेंट दें तो इट विल रिटर्न अ ट्रू. ठीक है, सो यहाँ पे आप हमने जितने भी ऑपरेटर्स, वी ऑल्सो हैव एंड और ऑपरेटर, नॉट ऑपरेटर. ठीक है, तो जितने भी हमने ऑपरेटर्स रीड किए हैं आपको यहाँ पे अंडर ऑपरेटर टैब्स यहाँ पे आपको मिल सकते हैं. ठीक है, सो लेट्स स्टार्ट विथ लूप्स. ठीक है, लूप्स क्या होते हैं हमारे पास कोडिंग में? लूप्स आर वेरी पावरफुल कॉन्सेप्ट्स एंड कॉन्सेप्ट, और हम इसको ऑलमोस्ट हर अपनी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में जो है यूज़ कर रहे होते हैं लूप्स. सो अगर आपको कोई एक इंस्ट्रक्शन जो है मशीन को, ठीक है, अगर आपको कोई एक इंस्ट्रक्शन मल्टीपल टाइम जो है मशीन से करवाना है, सो इसके दो ऑल्टरनेटिव्स हैं. फॉर इंस्टेंस लेट्स टेक एन एग्जांपल, ये हमारे पास जिम इंस्ट्रक्शन है, इंस्ट्रक्टर हैं, वी आर मेकिंग एन ऑनलाइन जिम ऐप. ठीक है, और हमारे पास इंस्ट्रक्शन है, इंस्ट्रक्टर हैं, इंस्ट्रक्टर को बताना है कि आपको जो वेट लिफ्टिंग है उसकी 10 रिपीटेशन करानी है. ठीक है, सो वन वे ऑफ डूइंग इज कि हम 10 दफ़ा जो है अपना लिफ्ट वाला जो है सूडो कोड उसको 10 दफ़ा लिखें. ठीक है, एक हमारे पास ऑप्शन ये है कि हम एक ही इंस्ट्रक्शन को बार बार बताएं जब तक कि हमारा जो टास्क है वो कंप्लीट नहीं हो जाता है. लेकिन इसके डाउन साइड्स हैं, अगर आप एक ही कोड को मल्टीपल टाइम रिपीट्स करते हैं तो आपका कोड जो है वो मेसी हो जाता है, इट्स नॉट क्लीन, आपका जो फाइल साइज जो है बड़ा हो जाता है, एंड इट्स इनएफिशिएंट. अगर आपको बाद में कभी जाके कोड में कुछ चेंज करना है, आपको उसको लिफ्ट की बजाय जो है कुछ और इसकी इसको इसका इंस्ट्रक्शन चेंज करना है, मे बी लिफ्ट 2 कर लें या कुछ भी कर लें, या आप इसमें इंस्ट्रक्शन लिखेंगे लिफ्ट 50 kg वेट. ठीक है, तो क्योंकि आपने कोड को इतनी दफ़ा रिपीट किया हुआ है, आपको हर जगह जाके जो है इस इंस्ट्रक्शन को चेंज करना पड़ेगा, विच इज़ इनएफिशिएंट, और हम इसको प्रेफर नहीं करते कि आप इस तरह कोड लिखें. ठीक है, टू रिजॉल्व दिस प्रॉब्लम कि हम किस तरह एक ही कंडीशन को मल्टीपल टाइम लिखें, वी हैव लूप्स. ठीक है, तो अगर हमें लिफ्ट रियल वर्ल्ड में भी अगर आप किसी जिम इंस्ट्रक्टर के पास जाएं तो वो आपको 10 दफ़ा खुद करके नहीं बताएगा, वो आपको वन परफेक्ट जो है रैप करके बता देगा, एंड इट विल से कि इसको 10 दफ़ा आप खुद रिपीट कर लें. ठीक है, सो सिमिलरली कोडिंग में भी हम किसी भी एक इंस्ट्रक्शन को मल्टीपल टाइम रिपीट नहीं करते, वी यूज़ लूप्स. एंड उसके लिए स्क्रैच में इस तरह का सिंबल होता है कि आप एक ही काम को जो है 10 दफ़ा कर लें. ठीक है, सो लूप इज़ बेसिकली इट्स अ स्पेशल पीस ऑफ कोड जिसको आप बार बार जो है उस कोड को रिपीट कर सकते हैं, एंड आप उसको बता सकते हैं कि आपको कितनी दफ़ा रिपीट करना है, मे बी 10 times और 15 times जो है आप उसमें डिफाइन कर सकते हैं. ठीक है, सो देर आर मल्टीपल टाइप्स ऑफ लूप्स जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में होती हैं. ठीक है, सम ऑफ द कॉमन टाइप ऑफ लूप्स जो हैं वो हम अभी पढ़ेंगे. सो द फर्स्ट लूप इज रिपीट लूप. ठीक है, एंड रिपीट लूप क्या है? इट्स सेल्फ एक्सप्लेनेटरी, क्या आपने जो है जो भी इंस्ट्रक्शन है उसको रिपीट करना है कितनी दफ़ा, जो हमारे पास गिवन नंबर ऑफ हमारे पास हमने जो गिवन नंबर उनको प्रोवाइड किया हुआ है लूप को, हमें उतनी दफ़ा जो है एक ही इंस्ट्रक्शन को रिपीट करना है. देन वी हैव अनदर टाइप ऑफ लूप दैट इज़ कॉल्ड अनटिल लूप. ठीक है, अनटिल लूप क्या करता है? अनटिल लूप रिपीट्स योर इंस्ट्रक्शंस जब तक आपकी कोई कंडीशन फुलफिल ना हो जाए. ठीक है, सो फॉर एग्जांपल यहाँ पे जो एग्जांपल है दैट इज़ कि आप भागते रहें जब तक आप जो है लाइन क्रॉस ना करते हैं. ठीक है, तो जब तक आपकी कोई स्पेसिफिक कंडीशन मीट नहीं हो जाती, आपकी जो इंस्ट्रक्शन चलती रहेंगी. राइट, देन वी हैव अनदर टाइप ऑफ लूप दैट इज़ वाइल लूप. ठीक है, वाइल लूप इज ऑलमोस्ट सिमिलर टू अनटिल लूप, लेकिन इसके थोड़ा सा डिफरेंट, इस कंडीशन में मे बी सेम हो रहा है, लेकिन कभी कभार हम सिचुएशन के लिहाज से हम सिर्फ वाइल लूप यूज़ कर रहे होते हैं और अनटिल नहीं यूज़ करते. सो वाइल लूप क्या है कि वाइल बर्गर एग्जिस्ट ईट. ठीक है, जब तक आपकी कोई चीज़ है, जब तक आपकी कोई चीज़ एग्जिस्ट कर रही है, आप ये इंस्ट्रक्शन जो है फॉलो करते रहे. ठीक है, आप वाइल लूप को इस तरह भी कर सकते थे, ईट अनटिल यू हैव योर बर्गर, इस तरह भी आप वाइल लूप को भी आप
अंटिल के साथ जो है इंटरचेंजली भी यूज कर सकते हैं, दोनों में से कोई भी यूज कर सकते हैं, लेकिन एक हमारा वाइल लूप ही है. एंड ये लूप यूजली आप जो है सिचुएशन स्पेसिफिक होके आप जो है यूज कर रहे होते हैं, ठीक है. एंड देन द लास्ट टाइप ऑफ लूप वी हैव दैट इज फॉर लूप, ठीक है. आपका फॉर लूप कब तक चलता है, आपके फॉर इंस्टेंस फॉर डे इन अ वीक, ठीक है. जब तक आपके पास कोई एक लिस्ट में कोई भी चीज़ एग्जिस्ट करती है तब तक आप जो है इस लूप को कंटिन्यू करते रहते हैं. फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे इन्होंने लिखा हुआ है कि जितने दिन हैं वीक में तब तक आप जो है जिम जाते रहें, ठीक है. तो ये लूप चलेगा तो वैसे 7 times ही, आप इसको रिपीट करके भी यूज कर सकते थे, ठीक है. आप इसमें लिखते हैं रिपीट 7 times एंड गो टू द जिम, ठीक है. आप इसमें ये वाला जो है अपना लूप भी यूज कर सकते थे, फर्स्ट लूप. लेकिन हम फॉर लूप स्पेशली तब यूज कर रहे होते हैं कि जब हमें पता नहीं है कि कितने दफ़ा उस लूप को चलना है, ठीक है. फॉर इंस्टेंस मुझे कोई मेन्यू किसी रेस्टोरेंट का मेन्यू प्रिंट कराने, मेन्यू में से आइटम्स प्रिंट कराने के इनके मेन्यू में कौन कौन सी डिशेस हैं, ठीक है. तो उसके लिए मैं रिपीट लूप नहीं यूज़ कर सकती. रिपीट लूप यूज़ क्यों नहीं कर सकती, क्योंकि मुझे नहीं पता कि चॉप चॉप वॉक का जो मेन्यू है उसमें कितने आइटम्स हैं और मैं कितनी है, और मुझे उन आइटम्स को एक एक करके प्रिंट कराना है, ठीक है. एंड अगर चॉप चॉप वॉक में 10 items हैं तो ज़रूरी नहीं है कि दूसरा रेस्टोरेंट जो कि पहला वीटा है उसमें भी 10 items हो, ठीक है. सो इस सिचुएशन में हम हमेशा फॉर लूप यूज़ कर रहे होते हैं. इस सिचुएशन में हमेशा फॉर लूप यूज़ कर रहे होते हैं. एंड फॉर लूप क्या कर रहे होते हैं कि हम ये कर सकते हैं फॉर डिशेज इन मेन्यू प्रिंट डिश नेम, ठीक है. हम इस तरह कर सकते हैं कि अगर चाहे कोको चैन में जितने भी मेन्यूज हों वो उतने आइटम्स हों वो उतनी डिशेस प्रिंट करते हैं. एंड सिमिलरली बेला वीटा में जितने डिशेज हैं वो उतनी डिशेज के नाम प्रिंट कर लें, ठीक है. ये जो है let me just give me a minute. ठीक है, तो ये हमारा जो है लूप्स का कॉन्सेप्ट है. लूप्स इज वेरी इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट. तो अगर आपको ये समझ में आ गया है तो वी कैन मूव ऑन, और अगर आपको नहीं आया तो आप से सवाल पूछ सकते हैं. एंड देन हम इसको इसकी हम प्रैक्टिकल एग्जाम्पल भी अभी शेयर करेंगे, ठीक है. तो अब हम वापस स्क्रैच में जाते हैं, ठीक है. वी कैन क्रिएट अ न्यू प्रोजेक्ट. ठीक है, हम एक नया प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं एंड हम लूप्स को एक्सप्लोर करते हैं कि हम लूप्स को किस तरह जो है अपने पास प्रिंट कर सकते हैं, ठीक है. राइट, ठीक है. सो फॉर अ चेंज हम क्या करते हैं कि हम अपना ये वाला एक तो हम ऑब्जेक्ट चेंज कर लेते हैं. हम यहाँ से जाके व्हाट आई डिड कि मैं यहाँ पे नीचे गई, और यहाँ पे आप कोई भी दूसरा कैरेक्टर या ऑब्जेक्ट हम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है. सो लेट्स टेक कोई भी हम डिफरेंट कैरेक्टर यूज़ करते हैं, ठीक है. एंड इनको हम या कर देते हैं. अब हमें करना क्या है, हमें करना ये है कि हमारे पास कैरेक्टर है लेट्स से, ठीक है, हम इनका नाम एमा रख देते हैं. सो व्हाट वी वांट टू डू इज कि एमा जो है वो आगे जाए, ठीक है, स्ट्रेट जाए एंड देन वो वापस से पीछे आए. सॉर्ट ऑफ हमें वॉकिंग एनिमेशन करनी है, ठीक है. तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम एक हमें ये चीज़ हमें इसके लिए समझनी है कि ये जो हमारा स्टेज है ये एक्स एंड वाई कोऑर्डिनेट्स पे चल रहा होता है, ठीक है. अगर आप यहाँ पे नीचे देखें, आई एम नॉट श्योर ये कितना क्लियर है आपके पास, मैं थोड़ा सा जूम इन कर लेती हूँ, ठीक है. ठीक है, अगर आप यहाँ पे नीचे देखें तो हमारे पास एक्स एंड वाई कोऑर्डिनेट नज़र आ रहे हैं,
इसको हम जीरो कर देते हैं, ठीक है। सो एक्स एंड वाई कोऑर्डिनेट का क्या मतलब है कि ये जो है ये एक ग्रिड पे आपका पूरा स्टेज चल रहा है, ठीक है। इनिशियली जो आपका कैरेक्टर जहाँ पे है ये बिल्कुल सेंटर में है, तो सेंटर पे आपके एक्स एंड वाई कोऑर्डिनेट्स जो हैं वो जीरो जीरो होते हैं, ठीक है। आप जैसे जैसे अपने जो है कैरेक्टर को, मैं इसको ट्रैक करती हूँ, ठीक है, आप आगे मूव करेंगे तो आप देख सकते हैं, अगर मैं इसका थोड़ा सा मैं टेढ़ा मूव कर रही हूँ इसको, ठीक है, आप अपने कैरेक्टर को आगे मूव करेंगे तो आपका एक्स कोऑर्डिनेट जो है वो इंक्रीज होगा, अगर आप कैरेक्टर को पीछे मूव करेंगे तो आपका एक्स कोऑर्डिनेट जो है माइनस में जाएगा। सिमिलरली अगर आप अपने कैरेक्टर को ऊपर मूव करेंगे तो आपका वाई कोऑर्डिनेट प्लस होगा, एंड आप अगर कैरेक्टर को नीचे मूव करेंगे तो आपका वाई कोऑर्डिनेट जो है वो माइनस में जाएगा, ठीक है। एंड यही कोऑर्डिनेट्स हम यूजली कोडिंग वगैरह में भी यूज़ कर रहे होते हैं, ठीक है। तो इट्स सिंपल मैथ्स, जो हमने मैथ्स में एक्स एंड वाई कोऑर्डिनेट्स पढ़े हैं उसी के बेसिस पे वो यहाँ पे कह रहे होते हैं, ठीक है। तो मैं इसको वापस से ज़ीरो ज़ीरो पर ले आती हूँ, एंड अब मेरा टास्क ये है कि मैं चाह रही हूँ कि ये जो मेरा कैरेक्टर है वो 180 एक्स कोऑर्डिनेट पे आगे जाए, देन वो वापस से पीछे जाए, ठीक है। तो मुझे इसके लिए कोड लिखना है, ठीक है। तो इसके कोड लिखने के लिए मैं सबसे पहले क्या करूँगी, मैंने इवेंट पे गई, फर्स्ट स्टेप हमारा ये है कि हम जब भी इसको क्लिक करें, बल्कि अभी हम इसको यूज़ करने के बजाय हम ये यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। हम चाह रहे हैं कि हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो आगे तब बढ़े जब हम स्पेस बार अपना जो है लैपटॉप का प्रेस करें, ठीक है। हम स्पेस बार करें, इस वाली एक्सरसाइज के बाद हम 5 मिनट का ब्रेक ले लेंगे ताकि हम नमाज वगैरह पढ़ लें, एंड देन हम इसको कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। जल्दी से हम इस वाली एक्सरसाइज को कंप्लीट कर लेते हैं, ठीक है। सो दिस इज अ स्पेस बार, ठीक है, एंड देन हम वापस अपने मोशन वाले टैब में आएंगे, एंड वी कैन से के हम अपना ग्लाइड वाला यूज करेंगे। ग्लाइड इज बेसिकली मूविंग फॉरवर्ड, ठीक है, वो आपको स्क्रीन पे ग्लाइड करके दिखाएगा। हम चाह रहे हैं कि ये 180 एक्स कोऑर्डिनेट्स पे मूव करें, ठीक है, 180 आगे जाए। हम ऊपर नीचे मूवमेंट नहीं चाह रहे, तो इसलिए हमने वाई को जीरो रखा हुआ है, एंड वी वांट कि ये आगे जो है लेट्स से 3 सेकंड्स में ये आगे मूव करे, ठीक है। इसकी स्पीड जो है 3 सेकंड्स की होनी चाहिए कि वो आगे अपनी 180 कोऑर्डिनेट पे आ जाए, ठीक है। अभी हम सिर्फ इसको इतना रन करके देखते हैं, ठीक है। हमने इसको गो किया, सॉरी गो नहीं करना, क्योंकि मैंने लिखा हुआ है कि आई हैव टू प्रेस स्पेस बार, तो मैं इसका स्पेस बार प्रेस करूँगी, एंड जैसे मैंने स्पेस बार प्रेस किया ये 180 तक आगे चला गया, ठीक है। नाउ आई वांट कि ये वापस से अपनी जगह पे भी आए, ठीक है। तो अपनी जगह पे वापस आने के लिए मुझे एक और ग्लाइड ऐड करना पड़ेगा। अब मैं चाहती हूँ कि ये 3 सेकंड्स में, सॉरी मैंने ये गलत वाला ऐड कर दिया, अब मैं चाह रही हूँ कि 3 सेकंड्स में अब मुझे वापस से आना है, तो मुझे एक्स कोऑर्डिनेट क्या देना पड़ेगा, मुझे एक्स कोऑर्डिनेट वापस से जीरो देना पड़ेगा, ठीक है। नाउ लेट्स रन इट अगेन, मैं स्पेस बार प्रेस किया, ठीक है, इसको एक और दफा ट्राई करते हैं। सबसे पहले हमारी एनिमेशन आगे फॉरवर्ड हुई, एंड देन वो पीछे फॉरवर्ड हुई, लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम है कि जब वो हमारा ऑब्जेक्ट पीछे वापस आ रहा है तो इसने अपने आप को टर्न नहीं किया, ठीक है। हम चाह रहे हैं कि अगर हम पीछे की हम वॉक करके वापस से आ रहे हैं तो हम अपने आप को टर्न करते हैं, अपनी पोजीशन चेंज करते हैं, रोटेट करते हैं, एंड देन हम फिर अपनी वॉकिंग कंटिन्यू करते हैं। तो इसको चेंज करने के लिए व्हाट वी हैव टू डू, यहाँ पे मैंने कहा था कि हमारे पास स्प्राइट के बहुत सारे कंट्रोल्स होते हैं, ठीक है। मैं इसको अगेन जूम इन करती हूँ, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखें तो आपके पास एक डायरेक्शन का बटन नज़र आ रहा होगा, ठीक है। अगर मैं इस डायरेक्शन में क्लिक करूँ तो यहाँ पे डिफरेंट टाइप्स ऑफ डायरेक्शंस हैं। द फर्स्ट वन सेज के ये ऑल अराउंड घूमेगा, ठीक है, इन सर्कल मोशन में घूमेगा। सेकंड डायरेक्शन इज दैट योर ऑब्जेक्ट विल ओनली रोटेट इन लेफ्ट एंड राइट। इन थर्ड आपके पास ऑप्शन है कि आप इसको मूव ना करें, रोटेट ना करें। सो अगर अभी बाई डिफॉल्ट ये फर्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट होते हैं, एंड इफ
मैं इसको घुमाऊँ तो ये पूरा ऊपर नीचे घूम रहा है, ठीक है? मुझे इस तरह नहीं चाहिए, ठीक है? मुझे चाहिए कि ये पूरा ऊपर नीचे ना घूमे, ये सिर्फ लेफ्ट राइट हो। तो यहाँ पे मैं अपनी डायरेक्शन चेंज करूँगी एंड नाउ इफ आई मूव तो ये सिर्फ लेफ्ट राइट आपको ऑब्जेक्ट जो है मूव कर रहा है, ठीक है? तो अब जब मैंने इसकी डायरेक्शन जो है फिक्स कर दिया, यहाँ से मैंने कहा है कि लेफ्ट राइट मूव करें, सो व्हाट आई कैन डू इज कि मैं ये कर सकती हूँ कि यहाँ पे एक ऑप्शन है डायरेक्शन का, ठीक है? पॉइंट टू द डायरेक्शन, ठीक है? मैं यहाँ पे सेट करूँगी कि जब ये 180 डिग्री जो है फॉरवर्ड ग्लाइड कर ले तो उसके बाद ये अपनी डायरेक्शन चेंज करे। ओहो, यहाँ पे मुझे डायरेक्शन क्या चेंज करनी है, मैं चाह रही हूँ कि डायरेक्शन -90 करे, ठीक है? ऑपोजिट डायरेक्शन में जाए, राइट के बजाय लेफ्ट में जाए एंड देन ये मैंने ऑलरेडी किया हुआ है कि हम इसको जीरो डायरेक्शन में आ जाए। अब लेट्स ट्राई कि अब क्या होता है, ठीक है? अब हमारी जो एनिमेशन है वो प्रॉपरली वर्क कर रही है, लेकिन इसमें अभी भी प्रॉब्लम है। अब क्या प्रॉब्लम है कि अब जब हमारे पास ये वापस अपनी ओरिजिनल पोजिशन पर आए तब ये राइट साइड पे ही मूव हुआ है, ऑपोजिट साइड पे। अब हम चाहें कि ये वापस से जो है लेफ्ट साइड पे भी मूव हुआ है, हम चाहें कि ये वापस से जो है राइट साइड पे मूव हो जाए। सो फॉर दैट हम इसके ऊपर एक और अपना डायरेक्शन लगाएंगे एंड हम चाहें कि जब भी हमारा प्रोग्राम स्टार्ट हो, ठीक है, ये हमेशा राइट साइड की तरफ से आपके ऑब्जेक्ट फेस किया हुआ, ये पॉजिटिव 90 से स्टार्ट हो, ठीक है? अब लेट्स सी कि अब हमारे कोड क्या पोजीशन है, ठीक है? लाइक आई मेंशन कि हम जितना जितना काम करते रहेंगे उसको फौरन फौरन हमें टेस्ट करना है। अच्छा, इसमें एक प्रॉब्लम ये है, बल्कि आई थिंक सही है। अब जब मैं इसको नेक्स्ट टाइम रन करूँगी तो ये उसने अपनी पोजीशन जो है कर ली। आप इस वाले जो है बॉक्स को सबसे नीचे भी लगा सकते हैं, ठीक है? नीचे लगाने से क्या होगा कि जब आप ओहो इसको एक दफ़ा अपना राउंड कंप्लीट करने थे, ठीक है? अब लेट्स सी, ठीक है, नीचे लगाने से ये हुआ जब उसने अपना राउंड कंप्लीट किया एक वॉकिंग साइकिल तो उसने वापस से अपनी पोजीशन जो है ऑटोमेटिकली स्टार्ट कर ली, राइट? अगर अब मुझे यही वॉकिंग जो है वो दो दफ़ा करनी है, ठीक है, और मे बी मोर देन टू टाइम्स करनी है, तो इसका एक सलूशन तो ये है कि हम ये वाला जो कोड है ठीक है ये वाला जो कोड है उसको एग्जैक्टली कॉपी करें और इसको यहाँ पे पेस्ट कर लें, ठीक है? एक तरीका तो ये है कि अगर मैं चाह रही हूँ कि दो दफ़ा वो राउंड ले, ठीक है, सो इसको मैं अब ट्राई करके देखती हूँ। इसने फर्स्ट टाइम जो है राउंड लिया एंड देन इसने सेकेंड टाइम राउंड किया, ठीक है? ठीक है, अगर मुझे 10 दफ़ा करवाना है तो एक ऑप्शन ये है कि मैं इसको 10 दफ़ा इसी कोड को कॉपी करती रहूँ, लेकिन एज आई मेंशन अर्लियर कि ये जो है इनएफिशिएंट तरीका है, हम इस तरह काम नहीं करते, और इसको हमें रिजॉल्व करने के लिए क्या करना होगा, इसको हम कोड को हटाएंगे एंड इसके लिए हम जो क्या यूज़ करेंगे, इसके लिए हम लूप्स यूज़ करेंगे, ठीक है? सो लूप्स के लिए हम जो है क्वेश्चन में जाते हैं वापस से। यस, सो कंट्रोल के अंदर हमारे पास जो हमने लूप पढ़े थे, हमारे पास ये रिपीट लूप है, तो हम रिपीट लूप करते हैं एंड इसको यहाँ पे ट्रैक करेंगे एंड इसको हम कहते हैं कि वी वांट कि ये 5 टाइम्स एग्जीक्यूट हो और इसका हम सेकेंड्स कम कर देते हैं ताकि ये हमारी जल्दी ख़त्म हो जाए, ठीक है? मे बी हम इसको 1 सेकेंड करते हैं, ठीक है? अब अगर मैं इसको एग्जीक्यूट करूँ, सॉरी स्पेस बार के थ्रू करना है, ठीक है? इसने वही काम जो हम कॉपी करके हम अचीव करने की कोशिश करते हैं, इसने वही काम सिंपली वी जस्ट यूज अ लूप और हमने उसको बता दिया कि कितनी दफ़ा हमें ये चलाना है एंड इसके अंदर जितनी भी इंस्ट्रक्शंस आपके पास लिखी होंगी वो उतनी दफ़ा रिपीट हो रही होंगी। सो दिस इज़ व्हाट लूप इज़ और हम
जो है उसको इस तरह और इसलिए यूज़ कर रहे होते हैं, ये बेसिकली लूप का कॉन्सेप्ट है. ठीक है, अब हम 5 मिनट्स का ब्रेक लेते हैं, ठीक है, मगरिब ब्रेक, एंड देन हम 5 मिनट्स बाद जो है वापस से इसको ज्वाइन कर रहे होंगे. ठीक है, तो अगर आप लोगों को नमाज़ पढ़ने जाना है या पानी पीने जाना है तो आप ब्रेक ले सकते हैं, एंड देन हम इसको कंटिन्यू करेंगे. सुबह मेरा एक क्विक क्वेश्चन है आपसे, हमारा सेशन और मजीद कितना लंबा है? इट्स फॉर 20 मिनट्स, हमने थोड़ा 20 मिनट्स लेट स्टार्ट किया था. ओके, और हाँ तो हम 20 मिनट्स इसको लेंगे. ठीक है, थैंक यू. यू वेलकम.
Natasha, are you here? Yes, ma'am. Okay. So guys, there is an announcement to make. Over to Natasha. Assalam o Alaikum. Assalamu alaikum everyone, hope you are enjoying this workshop. I am Natasha Faq, I am campus ambassador at Circle. Today I am here to present you what is Shield of Tech. Basically, Shield of Tech is a global competition for startups exclusively for women. Ab Shield of Tech kya hai hamare paas? It is digital platform for enriching a woman out there, for getting out their comfort zone or step up the world. जैसे हमारे पास बहुत सारी खवातीन हैं यहाँ पे जो बिजनेस करना चाहती हैं, दे हैव आइडियाज, दे हैव एक्सीलेंट आइडियाज, बट देयर इज नो प्लेटफॉर्म टू एनकरेज देम. तो शील्ड ऑफ टेक जो है वो एक ग्लोबल कंपटीशन है जिसको सर्कल होस्ट कर रहा है. ऑफिशियल पार्टनर है, सर्कल इज ऑफिशियल पार्टनर ऑफ शील्ड ऑफ टेक पाकिस्तान सिंस 2017, और हम इसको होस्ट कर रहे हैं पाकिस्तान में. वी हैव ऑलरेडी होस्टेड इट इन 10 सिटीज ऑफ पाकिस्तान, इंक्लूडिंग इस्लामाबाद, कराची, सखर, गिलगित बल्तिस्तान. तो यहाँ से वुमेन्स को इनकरेज करना है, एम्पावर करना है, एंड शील्ड ऑफ टेक इज अ स्टेप टुवर्ड द वुमेन एम्पावरमेंट. इसके अलावा शील्ड ऑफ टेक इज ओपन फॉर वर्कशॉप्स, डिजिटल टॉक्स, मेंटरशिप. ये सारे सेशंस हम प्रोवाइड करेंगे जो फ्रीली अवेलेबल हैं ऑल द वुमेन्स आउट देयर, जो ज्वाइन करना चाहता है, और स्पेसिफिकली वुमेन नहीं है, जो भी यंग लीडर, यंग बॉय, कोई भी शामिल होना चाहता है, ये सारी रजिस्ट्रेशन ओपन है उन लोगों के लिए, फ्री है. These workshops are so important and so trendy, tech से related हैं सारी. जैसे आज की workshop हमारी तुबा जो है वो lead कर रही हैं, ये हमें basic trends सिखा रही हैं CS से related, how to step up in technology with scratch. तो इसी तरह से related हमारे पास different workshops हैं, और उसमें हम सब जो भी चाहे register कर सकता है. The links are there, Facebook page and website are full with every information. You can just go for the Google and search for the Circle organization and you get every information you want. Moreover, hamara jo Lahore ka round hai wo kal start ho raha hai, to jo bhi join karna chahta hai wahan pe wo zarur join kare. Live event hai, Facebook pe bhi live jayega, and Zoom link are also share over their Facebook page. Every update you can get from the Circle Facebook page and website. Moreover, what is the goal of Skill of Tech in Pakistan? We want to target 10,000 women out there. हम उनको रीच करना चाहते हैं, उनको डिजिटली इस्टेब्लिश करना चाहते हैं कि वो सारी चीज़ों को एक्सेस हो. जैसे बहुत सारी जगहों पे कोविड की वजह से बहुत मसले पैदा हो गए हैं, जो अपने काम कर रही थी घर पे खवातीन, उनको अब ऑनलाइन आना पड़ रहा है. तो हमारा एक और प्रोग्राम है जो UN पाकिस्तान के तहत हम लोगों ने स्टार्ट किया था, उसमें हम डिजिटली ग्लोबलाइज कर रहे थे वुमेन को, उनको ये सारी बेसिक स्किल्स दे रहे थे कि how to be online, अपना बिजनेस ऑनलाइन कैसे करें. तो शील्ड ऑफ टेक इज अ प्लेटफॉर्म वेयर यू कैन गेट मैनी अपॉर्चुनिटीज एज बीइंग अ वुमेन, और ये ग्लोबली हम लॉन्च कर रहे हैं. तो बी अ पार्ट ऑफ शील्ड ऑफ टेक एंड प्ले योर पार्ट इन एम्पावरिंग अ वुमेन. थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफिज. दैट्स ऑल फ्रॉम माय साइड. थैंक यू सो मच नताशा. So let's move to our I have a question slide. For Tuba. Jee. Tuba, mujhe puchna tha ki agar ye programming languages ya coding koi seekhna chahe to what's the best platform? By best platform you mean ki kaun si programming language karni hai ya kahan se seekhni chahiye? हाँ, कहाँ से सीखनी चाहिए, और ऑब्वियसली अगर आप तो ऐसा डीब्रीफ कर देंगे कौन सी लैंग्वेजेस हमें सीखनी चाहिए तो वो भी बेहतर होगा. स्पेशली मतलब इफ आई टॉक अबाउट माई सेल्फ, तो आई एम मूविंग टूवर्ड्स एंटरप्रेन्योरशिप लाइक 100% एंड आई वांट टू डिजाइन माय ओन ऐप एंड माय ओन वेबसाइट. तो ये मेरा टारगेट गोल है. जी ठीक है. अच्छा, टूवर्ड्स द एंड हम इस पर भी बात करेंगे, एंड जितने पार्टिसिपेंट्स ने ज्वाइन किए, सो आई विल बी शेयरिंग अ डिटेल्ड ईमेल
जिसमें हम आपको बोनस कंटेंट शेयर करेंगे, लाइक कौन से कोर्स से आप लर्न कर सकते हैं एडवांस कॉन्सेप्ट, कौन सी लैंग्वेज आप यूज़ कर सकते हैं. आई ऑल्सो ऐड के आप मोबाइल ऐप एंड वेब ऐप के लिए कौन सी लैंग्वेज जो है आप उस को एक्सप्लोर कर सकते हैं. सो मे बी हम मैं ये वाली चीज़ भी ऐड कर दूँगी, तो आपको डिटेल्ड ईमेल आएगी फ्रॉम मी जिसमें ये सारी इन्फॉर्मेशन होंगे. ठीक है, थैंक यू. यू वेलकम. सो बिफोर गोइंग टू द ब्रेक हमने लूप्स की एक्सरसाइज की थी एंड आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि वॉट इज़ लूप. लेकिन इफ़ यू नोटिस कि हम लूप के साथ कोई कंडीशन दे रहे होते हैं कि उसको कितनी दफ़ा चलना है या उसको कब तक चलना है, ठीक है, अगर हम वो कंडीशन नहीं देंगे या हम कोई गलत कंडीशन दे रहे होंगे, सो उस केस में हमारा इनफाइनाइट लूप चल जाता है. यानी कि वो लूप चलता रहता है जब तक आपका कोई ब्राउजर क्रैश ना हो जाए या आपका सर्वर डाउन ना हो जाए, तो तब तक वो लूप चलता रहेगा. सो वी मस्ट अवॉइड दैट एरर कि आपका इनफाइनाइट लूप ना चले. यूजली बिगनर्स में ये वाले मसले आ जाते हैं, ठीक है. इवन जब मैंने फर्स्ट टाइम कोडिंग स्टार्ट की थी तो मैंने भी एक लूप लगा दिया था जिसमें इनफाइनाइट लूप चल गया था, और वो जब तक जो है सर्वर पेट नहीं गया था क्योंकि वो इतना कंटिन्यूस ऑपरेशन था, तो तब तक वो लूप जो है एंड नहीं हुआ था, ठीक है. सो नेक्स्ट हमारे पास कंडीशनल फ्लो है. कंडीशनल फ्लोज आर ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट फ्लोज, ठीक है. एंड कंडीशनल फ्लोज में हम ये तब हमारे पास ज़्यादा काम में आते हैं जब हमें ये कोई चेक करना है कि कोड में ऐसा कुछ हो रहा है तो हम ये वाला काम करें, वरना हम वो काम ना करें, ठीक है. सो कंडीशनल फ्लोज क्या हैं कि फॉर इंस्टेंस हमारे पास वो एग्जाम्पल है कि अगर कोई एक कंडीशन ट्रू है, कोई एक चीज़ ट्रू है, तो हम एक काम करें वरना हम कोई दूसरा काम करें. सो फॉर इंस्टेंस अगर हम कहें कि अगर एग्जाम्पल रिलेटेड टू दिस वर्कशॉप कि अगर तूबा अवेलेबल है तो ये वाली वर्कशॉप कंडक्ट होनी चाहिए, वरना ये वाली वर्कशॉप जो 17 सितंबर को होनी चाहिए, ठीक है. सो इस तरह के जितने भी चेक्स होते हैं कोड में, वो हम उनको हम कंडीशनल फ्लोज कहते हैं, एंड उनके लिए हम इफ़ एंड एल्स यूज़ कर रहे होते हैं, ठीक है. सो दीज आर द कंडीशनल फ्लो. एंड कंडीशनल फ्लो के थ्रू हम थोड़ी बहुत जो है अपनी मशीन को पावर दे रहे होते हैं कि वो खुद डिसाइड करें बेस्ड ऑन हमारे कोड में क्या काम हो रहा है, उसकी बेसिस पे वो डिसीजन ले सकते हैं कि आपने एक्चुअली कौन सी चीज़ जो है इम्प्लीमेंट करनी है, ठीक है. सो फॉर इंस्टेंस ये एक एग्जांपल है सिंपल सी कि हमारे पास फेसबुक पे लाइक्स आ रहे होते हैं, ठीक है. अगर हमें इस तरह का कोई कोड लिखना है कि अगर आपके पास 100 या उससे ज़्यादा लाइक्स आ जाएँ तो आप मैसेज प्रिंट करें वेल डन, अदरवाइज आप मैसेज प्रिंट करें कि कीप शेयरिंग, ठीक है. अगर इस तरह की हमें कोई चीज़ इम्प्लीमेंट करनी है, फॉर दैट कंडीशनल फ्लोज आर यूज्ड इन कोडिंग, ठीक है. ये उसी का सूडो कोड हमने लिखा हुआ है, ठीक है. कंडीशनल फ्लोज के ऊपर हम एक मज़े का गेम बनाएंगे अभी, ठीक है. लेकिन उस गेम को बनाने से पहले हम वेरिएबल्स भी जो है वो कवर कर लेते हैं. सो हमने डेटा टाइप स्टडी किया इससे पहले कि हमारे पास डेटा टाइप्स क्या होती है. हमारे पास डेटा टाइप्स नंबर्स होते हैं, स्ट्रिंग्स होते हैं एंड बूलियंस होते हैं, ठीक है. सो डेटा टाइप बेसिकली क्या चीज़ बताते हैं कि डेटा टाइप बताते हैं कि आपका जो डेटा है वो कौन से टाइप का है. क्या वो मैसेज है, क्या वो न्यूमेरिक है, क्या वो ट्रू एंड फॉल्स है, बूलियन है. लेकिन इस डेटा टाइप को हमें कहीं पर स्टोर कराना होता है, ठीक है. सो हम जिस चीज़ में हम ये डेटा टाइप स्टोर करा रहे होते हैं, that is basically for instance number में 100 store करा रहे हैं, player में हम player 1 store करा रहे हैं, boolean में हम ये store करा रहे हैं कि player ने जो है round complete किया या नहीं किया. तो हम जिस चीज़ में हम data type store करा रहे होते हैं that is called variables, ठीक है. कि हम अपना data store कहाँ पर करा रहे हैं तो उसको हम जो है variable कह रहे होते हैं, ठीक है. वेरिएबल इज जस्ट अ पीस ऑफ कोड जहाँ पे हम टेम्प्रेरी डेटा स्टोर कर रहे होते हैं एंड हम उसको फ्रिक्वेंटली जो है एक्सेस कर रहे होते हैं थ्रू आउट अ कोड, ठीक है. वेरिएबल को आप जो है इस तरह भी समझ सकते हैं कि वेरिएबल इज जस्ट लाइक अ बॉक्स, ठीक है. हमारे पास कोई भी एक बॉक्स है जिसमें हम कुछ चीज़ें स्टोर कर रहे हैं, ठीक है. सबसे पहले जब भी हम वेरिएबल बना रहे होते हैं तो उसका हम नाम देते हैं ताकि वी कैन यूनिकली आइडेंटिफाई कि ये कौन सा वेरिएबल है. कभी भी आपकी फाइल में या आपके पीस ऑफ कोड में जो है
एक ही नाम के मल्टीपल वेरिएबल्स नहीं हो सकते, ठीक है, क्योंकि हमें यूनिकली आइडेंटिफाई करना होता है कि कौन सा वेरिएबल जो है हमें चाहिए, कौन से बॉक्स से हमें डेटा निकालना है, ठीक है. अगर दो बॉक्स के सेम नेम है, एक का नाम ए है दूसरे का नाम भी ए है, तो हमारे पास कन्फ्यूजन हो जाएगी, क्रिएट हो जाएगी कि हम कौन से बॉक्स से हम डेटा निकालें. सो इसलिए हम वेरिएबल्स के यूनिक नाम लिखते हैं एंड हम इस वेरिएबल से, इस बॉक्स से हम कोई भी वैल्यू उसमें डाल सकते हैं, ठीक है, एंड उससे हम कोई भी वैल्यू निकाल सकते हैं, ठीक है. सो वी कैन असाइन अ वैल्यू एंड एज वेल एज वी कैन रिट्रीव अ वैल्यू फ्रॉम आर वेरिएबल, ठीक है. सो अभी हमने अपने कंडीशनल फ्लोस कवर किए अब और हमने वेरिएबल्स कंप्लीट किए, ठीक है. अब हम जो है एक गेम बनाएंगे, ठीक है, ऑन स्क्रैच. जूम इन हुआ है, ठीक है. मैं एक न्यू क्रिएट करती हूँ, ठीक है, एंड मैं आपको बता देती हूँ हमें गेम में करना क्या है. सो हमें एक गेम बनाना है जिसमें हमें जो है यूज़र से इनपुट लेना है, ठीक है. हम यूज़र से इनपुट लेंगे, सॉरी, हम एक गेम बनाएंगे जिसमें हम कोई सीक्रेट नंबर सोचेंगे, ठीक है. दिस गेम इज़ वेरी सिमिलर टू गेम जो हम बचपन में खेल रहे होते हैं कि आप कोई नंबर सोचें एंड देन वी विल गेस दैट नंबर, ठीक है. सो हम गेसिंग गेम बनाएंगे कि हमारा कैरेक्टर है दैट इज दिस कैट, ये एक नंबर सोचे, ठीक है. हम इस कैरेक्टर को रिप्लेस भी कर सकते हैं एंड देन वी विल आस्क अ यूज़र कि आप कोई नंबर बताएं. अगर नंबर सेम है जो हमारा सीक्रेट नंबर है एंड जो नंबर यूज़र ने इनपुट दिया है, देन वी विल प्रिंट अ मैसेज लाइक बिंगो और यू वन, इस तरह का हम मैसेज क्रिएट करेंगे. और अगर हमारे पास नंबर जो है वो गलत है तो वी विल ऑल्सो चेक कि क्या नंबर हमारे जो हमने नंबर सोचा है उससे बड़ा नंबर है या उससे छोटा नंबर है, ठीक है, एंड हम उसके अकॉर्डिंगली मैसेज क्रिएट करेंगे, ठीक है. सो यूजली हम अगर इस तरह की हमारे पास कोई प्रॉब्लम होती है, सो मैंने एक ठीक है मैं एक ठीक है, जब भी हमारे पास इस तरह की प्रॉब्लम होती है तो हम अपने हमेशा इट्स अ वेरी कॉमन कोडिंग प्रैक्टिस कि आप हमेशा अपनी प्रॉब्लम को जो है छोटे सिंपलर स्टेप्स में ब्रेक डाउन कर लें, ठीक है. तो अगर मैं आपको कहूँ कि गेम बनाना है तो इट माइट सीम कि अच्छा हम गेम कैसे बनाएंगे, तो हम इसको छोटे छोटे स्टेप्स में जो है डिवाइड कर लेंगे, ठीक है. सो गेम के लिए सबसे पहले हमें क्या करना है कि जो हमारा कैरेक्टर है जिसको हम स्प्राइट कहते हैं, ठीक है, इसके मैं फॉन्ट बड़ा कर लेती हूँ, ठीक है. वी वॉन्ट स्प्राइट टू थिंक ऑफ अ सीक्रेट नंबर, ठीक है, और वो सीक्रेट नंबर जो है 1 से 10 के बीच में होना चाहिए. तो हमारा फर्स्ट स्टेप जो है वो ये है कि एक हम सीक्रेट नंबर सोच रहे हैं, ठीक है, 1 से 10 के बीच में. देन हमारा नेक्स्ट स्टेप है कि हम यूजर से इनपुट लें कि वो नंबर क्या है, ठीक है. देन हम एक कंडीशन लगाएंगे कि इफ़ यूज़र इनपुट नंबर, हम इसको कहते हैं कि यूज़र इनपुट का हम नंबर कहते हैं या हम आंसर कहते हैं, राइट. सो इफ़ आंसर इज इक्वल टू सीक्रेट नंबर, ठीक है, अगर सही है तो हम जो है प्रिंट कर लें या डिस्प्ले करा दें, वी डिस्प्ले अ मैसेज बिंगो, ठीक है. हम जो हमने चीज़ सोची थी अब हम उसको स्मॉलर ब्रेक डाउन में डिवाइड कर रहे हैं. अगर हमारा जो है नहीं है, सो वी वांटेड टू गो बैक. अच्छा, अगर हमारा जो है आंसर सेम नहीं है जो सीक्रेट नंबर है, तो हम फिर क्या करेंगे, वी विल चेक कि क्या हमारा आंसर इज ग्रेटर देन सीक्रेट नंबर, ठीक है. अगर यस, सो वी विल प्रिंट मे बी डिस्प्ले के हायर नंबर, ठीक है. इफ, ठीक है, एंड सिमिलरली अगर हमारा जो है अगर हमारा बड़ा नहीं है और हमारा सेम नंबर भी नहीं है, तो अल्टीमेटली हमारा नंबर जो है छोटा ही होगा, ठीक है. तो अगर हमारे पास छोटा नंबर है तो एल्स हम क्या डिस्प्ले करेंगे, डिस्प्ले स्मॉलर नंबर, ठीक
है, ये जो हम गेम बनाना चाह रहे हैं ये मैंने उसके स्टेप लिस्ट डाउन कर लिया है, मैंने इसको बेसिकली डिवाइड ब्रेक डाउन कर लिया कि एक्चुअली में हम कराना क्या चाह रहे हैं, ठीक है। सो हम अपने वापस से कोर्ट में जाएंगे एंड इसको हम क्विकली जो है इसको हम जो है इसको इम्प्लीमेंट करते हैं कि हम इसको किस तरह इम्प्लीमेंट करेंगे यहाँ पे। सो वी विल गो टू इवेंट अगेन, हम इवेंट में कहते हैं कि हम सिर्फ हम तब स्टार्ट करेंगे जब हमारा जो है फ्लैग पे क्लिक हो, ठीक है। ठीक है एंड वी वांट के हम इसके बाद हम एक वेरिएबल बनाएंगे, ठीक है। यहाँ पे आपके पास वेरिएबल का ऑप्शन है, वी विल मेक अ वेरिएबल एंड इसका नाम हम रखते हैं सीक्रेट नंबर, ठीक है। तो जो भी हम सीक्रेट नंबर सोचेंगे उसको हम इस वेरिएबल में जो है स्टोर करा लेंगे। सो वी विल क्रिएट अ वेरिएबल एंड हम कहते हैं कि सेट माई वेरिएबल, हमने इस वाले हम ब्लॉक में क्या कर रहे हैं, हम कह रहे हैं कि हमारे वेरिएबल में एक वैल्यू सेट करो और वो एक रैंडम वैल्यू हो फ्रॉम 1 to 10, ठीक है। वंस आवर वेरिएबल इज सेट देन वी विल आस्क, वी विल गो टू लुक्स, ठीक है, एंड सॉरी लुक्स नहीं, अब हमें इनपुट लेना है यूजर से। सो फॉर इनपुट वी हैव दिस, ठीक है। अच्छा आस्क वाला मेथड, आस्क वाला ब्लॉक क्या करता है, आस्क वाला ब्लॉक बेसिकली यूज़र से इनपुट ले रहा होता है। सो वी विल आस्क हियर के जब हमारा हम लोग ये वाला डायलॉग प्रिंट कराएंगे, ये वाला हम ब्लॉक यूज़ करते हैं, तो ये यूज़र से एक इनपुट लेता है, ठीक है। इस तरह यूज़र से इनपुट ले रहा होता है एंड यूज़र जो भी इनपुट देगा वो इस वेरिएबल आंसर वेरिएबल में यहाँ पे शो हो जाएगा, ठीक है। सो ये मेरे यहाँ पे वेरिएबल नज़र आ रहे हैं, सीक्रेट नंबर वो है जो हमारा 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 ऑब्जेक्ट यहाँ पे कोई भी रेंडमली नंबर सेलेक्ट कर रहा होगा एंड देन आंसर इज़ द वेरिएबल जिसमें यूज़र अपना इनपुट दे रहा होगा, ठीक है। इसके बाद हम जो है एक अपनी इफ स्टेटमेंट लगाएंगे, सो इट्स अ कंट्रोल, ठीक है। वी विल यूज इफ स्टेटमेंट एंड वी विल से कि अगर हमारा हमें इसमें क्या करना है, हमें कौन से दो वेरिएबल्स को कंपेयर कराना है। सो हमें कंपेयर कराना है अपने आंसर को, ठीक है। वी विल यूज से बस एक ढूंढने वाला जो है ऑपरेटर्स में गए, ये रहा, ठीक है। वी हैव टू कंपेयर कि हमारा जो आंसर है, if this answer is equal to secret number, agar hamara answer jo hai equal hai, so hum ek we'll go to sentence again aur ek hum message print kara le and that message will say that message will say bingo you have won, ठीक है। so हम इसको चला के देखते हैं, ठीक है। हमने रन किया, हमारे पास कैट ने जो है नंबर सीक्रेट नंबर किया था वही हमें यहाँ पे नजर आ रहा है, दैट इज 4। मैं अगर यहाँ पे जो हूँ 4 ही
इनपुट देती हूँ. सो मेरे पास से मैसेज आता है पिंगो आई हैव वन. ठीक है, तो हमने ये जो यहाँ पे कोड ब्रेक डाउन किया था, हमने इतना पार्ट कवर कर लिया अपने कोड का. ठीक है, नाउ वी हैव टू कवर ये एल्स वाला पार्ट. ठीक है, एल्स वाले पार्ट में ये हमें करना है कि अगर हमारे पास इक्वल नहीं है तो उसके बाद हमें क्या करना है. इफ़ इट्स नॉट इक्वल हम वापस से कंट्रोल में जाएंगे एंड हमें एक और अपना कंट्रोल स्टेटमेंट इफ स्टेटमेंट करना है कि इफ इट्स नॉट इक्वल देन चेक कि क्या हमारा ये बड़ा है हमारा जो नंबर है. इफ इट्स ग्रेटर इज इट ग्रेटर देन द सीक्रेट नंबर. तो हम इसमें गए, हम वापस से जो है अपने डेटा में गए. सो हम कंट्रोल्स में गए, हम ऑपरेटर्स में गए एंड हमने ग्रेटर वाला ऑपरेटर सेलेक्ट किया. हमने कहा कि इफ answer is greater than secret number variables. अगर हमारा answer जो है वो greater than है so we have to now print. ठीक है, अगर हमारा ग्रेटर देन है तो हम वी विल जस्ट प्रिंट द नंबर इज ग्रेटर. ये वाली चीज हमारी हो गई. नेक्स्ट इज एल्स कि अगर हमारे पास ग्रेटर देन नहीं है तो फिर हम क्या करें. ठीक है, सो इफ इट्स नॉट ग्रेटर देन वी विल जस्ट, अगर हमारी कोई भी कंडीशन मीट नहीं हो रही है, हमारे पास इक्वल टू भी नहीं है, हमारे पास ग्रेटर देन भी नहीं है, तो अल्टीमेटली इट मीन्स कि हमारा जो नंबर है वो स्मॉलर है. ठीक है, तो वी विल जस्ट से द नंबर इज स्मॉलर. अब हम इसको रन करते हैं. ठीक है, एंड वी विल से अभी हमारा नंबर जो है सीक्रेट नंबर इज 4, हम इसको करते हैं 5. तो इसने कहा योर नंबर इज ग्रेटर. ठीक है, बट इफ यू सी इसने जो है नंबर इज ग्रेटर के बाद नंबर इज स्मॉलर भी जो है प्रिंट किया. एंड दिस इज़ अ बग. हम नहीं चाह रहे कि नंबर इज स्मॉलर हो, हम चाह रहे हैं कि कोई भी एक कंडीशन मीट हो तो हमारा कोड जो है वहीं पर एंड हो जाए. तो इसके लिए हमें क्या करना है, इसके लिए हमने अभी यहाँ पे एक देखा था कि एक हमारे पास यहाँ पे कंट्रोल है दैट सेज स्टॉप ऑल. तो हम इसको अपने हर अपने कंडीशन के बाद लगा देंगे कि जब भी हमारी कोई भी एक कंडीशन भी मीट हो तो ये ऑटोमेटिकली जो है हमारी कंडीशन को हमारे कोड को वहीं पे एंड करते हैं, ये दूसरी कंडीशन के पास ना जाए. ठीक है, वापस हम सिलेक्ट करते हैं, दिस टाइम आवर सीक्रेट नंबर इज 10. ठीक है, हम सेलेक्ट करते हैं 4. सो इट्स सेट द नंबर इज स्मॉलर और हमारा कोड यहीं पे एंड हो गया. ठीक है, इफ हम एक बड़ा नंबर देते हैं द सीक्रेट नंबर इज 7, वी गिव 10, तो ये हमें बता रहे कि द नंबर इज ग्रेटर. एंड इफ हम सेम नंबर ही प्रिंट करें तो ये हमें मैसेज दे रहे हैं बिंगो यू हैव वन. तो इस एग्जाम्पल में वी हैव यूज इफ कंडीशन एज वेल, हमने इफ एल्स भी यूज़ किया, वी हैव यूज वेरिएबल्स. एंड अगर हमें यही काम जो है हम चाह रहे हैं कि अगर हमारा अगर यूज़र जो है गलत आंसर देता है तो हम इसको रिपीट करें 4 दफ़ा. ठीक है, हम इसको रीट्राई काउंट्स भी दें. तो हम सिमिलरली जो है हम ये यहाँ पे अपना लूप भी लगा सकते हैं. सो हम रिपीट एंट्री करेंगे. ठीक है, वी कैन से के रिपीट दिस कोड, हम रिपीट एंटर अपना हटाते हैं एंड हम कहते हैं कि रिपीट 4 टाइम्स राइट. ठीक है, एंड हम अब हम यहाँ पे स्टॉप वॉल हटाते हैं एंड हम यहाँ पे लगाते हैं एक एल्स स्टेटमेंट. हम इसकी जगह इफ एल्स लगाते हैं. ठीक है, अब हम इसको बंद करते हैं. ठीक है, हमने
स्टॉप स्टेटमेंट क्यों लगाया है कि अगर हमारा करेक्ट आंसर आता है तब तो ये हमारे कोड को स्टॉप करते हैं, हमारे कोड को आगे एग्जीक्यूट ना करें. लेकिन अगर हमारे पास जो है ग्रेटर देन या स्मॉलर आंसर आता है तो हम चाह रहे हैं कि ये हमारे कोड को स्टॉप ना करें, या हमारे कोड ये हमारे पास वापस से एक लूप चले एंड देन अगेन ये पूछे, अगेन जो है आपके पास ये वाला क्वेश्चन आए कि गेस द सीक्रेट नंबर. मैं लूप को जो हूँ इस वाले उसको भी अंदर रखती हूँ एंड देन लूप को बाहर रखती हूँ. ठीक है, जितनी दफ़ा मैं गलत आंसर दूँ ये मुझे एक और चांस देता रहे जब तक मेरे चार लूप जो हैं कम्प्लीट नहीं हो जाते हैं. ठीक है, सो मैं इसको वापस से अगेन करूँगी. आई आस्क द सीक्रेट, यहाँ पे जो है सीक्रेट नंबर 3, मैं गलत नंबर देती हूँ, मैंने 5 दिया तो उसने कहा कि नंबर इज़ ग्रेटर. इसने मुझसे वापस से पूछा कि गेस द सीक्रेट नंबर, मैंने वापस से अगर सॉरी 3 ही है, मैं इसको 9 देती हूँ, देन इट सेड द नंबर इज़ ग्रेटर. फिर मैं इसको 1 देती हूँ, नंबर इज़ स्मॉलर. एंड मैं 8 देती हूँ, नंबर इज़ ग्रेटर. एंड इसने फिर ये लूप एंड कर दिया. ठीक है, और अगर मैं आप सही आंसर दूंगी तो ये मेरा लूप कंटिन्यू नहीं करेगा बल्कि ये कहेगा बिंगो यू हैव वन, एंड मैंने स्टॉप वॉल लगाया हुआ है तो ये यहीं पे इसको एंड कर देगा. ठीक है, सो इस वाली से एक एग्जांपल में हमने लूप्स भी यूज़ किए, हमने इफ एंड एल्स कंडीशन भी यूज़ की, एंड वी ऑल्सो यूज आवर वेरिएबल्स. ठीक है, इसके बाद हमारे पास हम इसको बस यहाँ पे रैप अप करते हैं. हम एक लास्ट कॉन्सेप्ट अपना देखते हैं एंड उस कॉन्सेप्ट में हम एक्सरसाइज नहीं करेंगे. सो एक और हमारे पास कोडिंग में कॉन्सेप्ट होता है, दैट इज़ लिस्ट. ठीक है, जिस तरह नॉर्मली हम अपना कोई भी डेटा स्टोर करने के लिए अगर हमारे पास मल्टीपल डेटाज है तो हम लिस्ट में स्टोर कर रहे होते हैं. लाइक हमारे पास यूजर्स के नाम हैं, या हमारे पास स्कोर्स हैं, या हमारे पास पार्टिसिपेंट्स की इन्फॉर्मेशन है, तो हम एक्सेल में एक लिस्ट मेंटेन कर रहे होते हैं. ठीक है, सो सिमिलरली सेम लिस्ट हमारे पास कोडिंग में भी जो है एग्जिस्ट करती है. ठीक है, लिस्ट इज अ स्ट्रक्चर जिसमें हम ग्रुप ऑफ एलिमेंट्स स्टोर कर सकते हैं, एंड आप उसको सिंपली उसको रोज एंड कॉलम्स के का भी समझ सकते हैं. जिस तरह नॉर्मल एक्सेल में रोज एंड कॉलम्स होते हैं, उसी तरह हमारे पास कोडिंग में भी लिस्ट में रोज एंड कॉलम्स हो रहे होते हैं. ठीक है, सो ये वाला जो हमारे पास कॉलम है जहाँ पे हम नाम बता रहे हैं तो ये हमारे पास की होते हैं, एंड ये वाला हमारे पास कॉलम जहाँ पे हम स्कोर बता रहे हैं दैट इज़ वैल्यू. सो की वैल्यू इस तरह का हमारे पास जो है स्ट्रक्चर कोडिंग में भी अवेलेबल होता है विच इज़ वाइडली यूज. एंड अगर आप यहाँ पे स्क्रैच पे भी देखना चाहें तो स्क्रैच में इफ़ आप वेरिएबल्स में जाएंगे तो आप जो है यहाँ पे वेरिएबल क्रिएट कर सकते हैं. एक मैं इसको रिमूव कर लूँ. ठीक है, हम आप वेरिएबल भी क्रिएट कर सकते हैं एंड यू कैन ऑल्सो क्रिएट अ लिस्ट. तो जिस तरह वेरिएबल में हम सिंगल वैल्यू स्टोर कर रहे थे नंबर, हम अपनी लिस्ट में मल्टीपल वैल्यूज भी स्टोर कर सकते हैं. ठीक है, एक से ज़्यादा हम इसमें स्टोर करेंगे. सो दैट इज द लिस्ट. Next concept that we have in coding is called function. So function is a part of code jo जिसमें हम कोई एक स्पेसिफिक काम करा रहे होते हैं, कोई हम स्पेसिफिक इंस्ट्रक्शंस करवा रहे हैं, लेकिन हम उसको एक ब्लॉक में लिखते हैं ताकि हम उसको मल्टीपल टाइम यूज़ कर सकें. ठीक है, अगर हमें कोई भी एक काम रिपीटेटिवली करना है, लाइक फॉर एग्जांपल हमें कोई दो नंबर को प्लस करना है, कोई सम करना है, ठीक है, ये काम हम मल्टीपल टाइम्स कर रहे हैं, तो इसको आप बजाय हम बार बार कोड में लिखें, हम इसको फंक्शन में बना लेते हैं, एक फंक्शन ब्लॉक बनाते हैं, एंड देन वी कैन यूज़ दिस सेम कोड मल्टीपल टाइम्स कहीं पे भी. ठीक है, अपने कोड में कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं. सो फंक्शंस के तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं. फंक्शन में एक इनपुट होता है, एंड देन फंक्शन की बॉडी होती है जिसमें हम कोई भी कोड कर रहे होते हैं, एंड देन इट हैज़ एन आउटपुट. राइट, इसको हम एग्जांपल में इस तरह समझते हैं कि फॉर इंस्टेंस आपको जो है फेसबुक पे लॉगिन कराना है. ठीक है, या किसी भी एप्लीकेशन में लॉगिन कराना है, तो आप जो इनपुट देते हैं दैट इज़ योर ईमेल एड्रेस और योर पासवर्ड. ठीक है,
बॉडी में हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले चेक करेंगे कि क्या हमारा ईमेल एड्रेस वैलिड है भी या नहीं, ठीक है? क्या ईमेल एड्रेस में @ आ रहा है, क्या ईमेल एड्रेस परफेक्ट है, लाइक tubamohsin@gmail.com. अगर ईमेल एड्रेस वैलिड है तो हम उसको चेक करेंगे फंक्शन में. देन वी विल चेक कि आप फेसबुक पे अगर लॉगिन कर रहे हैं तो क्या उस ईमेल आईडी के अगेंस्ट आपकी कोई अकाउंट बना हुआ भी है या नहीं बना हुआ, ठीक है? तो ये वाला सारा काम हम जो है फंक्शन में चेक कर रहे होंगे. जितने भी हमारी मैनिपुलेशन होगी, कोई भी हम लॉजिक लिख रहे होंगे, वो हम फंक्शन में करते हैं. एंड देन इन आउटपुट हम अपने यूज़र को लॉगिन करा देते हैं, ठीक है? आउटपुट आपका ये है. तो सिंपली आप एक फंक्शन में क्या कर रहे होते हैं, एंड हमने इस लॉगिन वाली चीज़ को फंक्शन में क्यों रखा, कि अगर हम यही चीज़ अगर हम फेसबुक के लिए एक ऐप है उसमें हम मल्टीपल जगह पे लॉगिन अगर करा रहे हैं, या कहीं, या हम चाह रहे हैं कि हम, मैं दो ऐप्स बना रही हूँ. मैं, मेरे पास एक ऐप नंबर 1 है, दैट इज़ फॉर सॉन्ग्स, ठीक है? मेरे पास ऐप नंबर 2 है, वो कोई सोशल मीडिया एप्लीकेशन है, ठीक है? मैं दोनों जगह जो हूँ लॉगिन की चीज़ कर रही हूँ. तो बजाय उसको कि मैं कोड में लिखूँ, मैं एक फंक्शन क्रिएट करा दूँगी, एंड मैं सेम काम जो है मैं अपने एक ऐप में भी यूज़ कर सकती हूँ, मैं सेम काम अपने दूसरे ऐप में भी यूज़ कर लूँ. मेरा कोड जो है बेसिकली रीयूज़ हो रहा है. तो इस रीयूजबिलिटी के पर्पज़ में आप जो है फंक्शन क्रिएट कर रहे होते हैं, एंड फंक्शन का एक और पर्पज़ ये होता है कि आपका कोड जितना मॉड्यूलर हो, जितना ब्रेक डाउन हुआ हो, उतना आपका कोड एफिशिएंट होता है, ताकि आप अगर आपने कोई कभी कोई आगे फ्यूचर में चेंजेस करने हैं उसमें आप इजीली चेंज कर सकते हैं, ठीक है? सो हमने अभी कोडिंग के कॉन्सेप्ट्स कवर किए. कोडिंग कॉन्सेप्ट्स में वी कवर्ड कि हमारा कोड किस तरह रन करता है, हमारा सूडो कोड क्या होता है, बग्स किस तरह होते हैं, एंड हाउ कैन वी डीबग आर बग्स, हम किस तरह उनको रिजॉल्व कर सकते हैं, व्हाट आर द कॉमन डेटा टाइप्स, अर्थमेटिक कंडीशनल एंड लॉजिकल ऑपरेटर्स क्या होते हैं, लूप्स क्या हैं, कंडीशनल फ्लोस क्या होते हैं, हमारे पास डेटा टाइप क्या होते हैं, और हम किस तरह उनको वेरिएबल्स में स्टोर करा सकते हैं, एंड वी कवर्ड लिस्ट एंड फंक्शंस. अच्छा, फंक्शंस का मैं एक क्विकली एग्जांपल दे दूं, आई नो इट्स गेटिंग लेट, ठीक है? लेकिन फंक्शंस अगर आप इसमें नहीं डेमोन्स्ट्रेट करके समझेंगे तो आपको जो है के बाद अगर हम टास्क करेंगे, आपको अगर हम प्रोजेक्ट देंगे तो वो आपको समझ में नहीं आएगा, ठीक है? सो फंक्शंस को हम इस तरह कर सकते हैं. एक क्विकली मैं एग्जांपल को दे दूँ, या मैं आपको बनी बनाई अगर एग्जांपल शो करा दूँ. ठीक है, फंक्शन के लिए हम जो है एक हम एक सॉर्ट ऑफ बॉट क्रिएट करते हैं, या एक असिस्टेंट क्रिएट करते हैं, ठीक है? असिस्टेंट हम दो चीज़ें करवाते हैं उस इस प्रोग्राम से. एक प्रोग्राम से ये है कि हम कोई कोट वगैरह हम जनरेट करके दें यूज़र को, एंड एक हम करते हैं हमने अर्थमेटिक ऑपरेटर्स करे थे. तो हम एक स्क्वायर रूट नंबर का स्क्वायर रूट हम जो है निकाल सकते हैं. सो हम क्विकली जो है दो फंक्शंस अपने बनाते हैं. स्क्रैच में फंक्शंस आर कॉल्ड ब्लॉक्स, ठीक है? हम इस तरह फंक्शंस क्रिएट करते हैं कि हम इसका नाम दे दें. एक में हम करते हैं विजडम कोड, ठीक है? वी डोंट नीड एनी इनपुट फॉर दैट. ज़रूरी नहीं है कि हमारे फंक्शन में इनपुट हो. इनपुट हो भी सकते हैं और इनपुट नहीं भी हो सकता, ठीक है? एंड अगर जब भी ये फंक्शन कॉल हो तो एक ये कोट प्रिंट कर दे, लाइक लेट्स से हम टेक्नोलॉजी, ठीक है? ये हमने एक फंक्शन बना दिया जिसमें हम कुछ नहीं करा रहे, बस हम एक इस फंक्शन के अंदर हम एक कोट प्रिंट करा रहे हैं कि लेट्स एम्पावर गर्ल्स थ्रू टेक्नोलॉजी, ठीक है? हम क्विकली एक दूसरा फंक्शन बनाते हैं, ठीक है? एंड इस फंक्शन का हम नाम रखते हैं जेनरेट स्क्वायर रूट, ठीक है? और इसमें हम कहते हैं कि हमें एक इनपुट चाहिए, ठीक है? एक नंबर, ठीक है?
तो इस फंक्शन में कोई भी जो भी इनपुट हमारे पास आएगा हम क्या करेंगे उसको उस इस नंबर में हमारे पास कोई भी इस फंक्शन में हमारे पास कोई भी इनपुट आएगा हमें सिंपली उसका जो है स्क्वायर रूट जनरेट कराना होगा. ठीक है, तो स्क्वायर रूट जनरेट कराने के लिए हम क्या करेंगे, हम ऑपरेटर्स में जाते हैं अगेन. ठीक है, एंड आपके पास एक ये वाला ऑपरेटर है. सबसे पहले लेट से ब्लॉक हम यहाँ पे ड्रॉप करते हैं एंड देन हम अगेन ऑपरेटर्स में जाते हैं. एंड ऑपरेटर में हमारे पास जो है एक ऑपरेटर है दिस वाला. ठीक है, यहाँ पे आप कोई भी जो है डिफरेंट मैथमेटिकल ऑपरेशंस परफॉर्म कर सकते हैं लाइक कॉस सिन. मैंने कहा था कि कोडिंग में आप सारे वो ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं जो आप कैलकुलेटर में करते हैं. ठीक है, सो सीलिंग फ्लोर कोसाइन साइन लॉग ये सारी चीज़ें आप कर सकते हैं. अभी हम जा रहे हैं कि हम स्क्वायर रूट लें और किसका स्क्वायर रूट लें जो इस फंक्शन में एज एन इनपुट आया है. ठीक है, सो हम इसका लेते हैं. तो हमारे पास ये दो फंक्शंस जो हैं हमारे पास प्रिंट हो गए. हमने दो फंक्शंस बना लिए लेकिन अभी हम इनको कॉल नहीं कर सकते. अगर मैं इसको ये भी करूँ तो हम इसको कॉल नहीं कर सकते. इसको कॉल करने के लिए हमें क्या करना होगा, ये हमने सिर्फ दो फंक्शंस बनाए हैं कि इसमें होगा क्या क्या. ठीक है, ये इसका इनपुट है एंड दिस इज देयर मैनिपुलेशन और फंक्शन बॉडी. अब हमें कॉल करना है तो हम कॉल करने के लिए क्या करेंगे, हम सबसे पहले इसमें क्विकली एक मैसेज डाल देते हैं. हेलो, हाउ कैन आई हेल्प यू. ठीक है, देन वी एड अनदर मैसेज. हम इसमें लिखते हैं कि एंटर वन और विजडम कोड. Enter 2 for to generate square root. ठीक है, ये हमने जो है इस फंक्शन को हम नीचे कर देते हैं. ठीक है, हमने ये किया, इसको मैं चलाती हूँ. सबसे पहले मैसेज है हाउ कैन आई हेल्प यू एंड देन वी आस्क दैट एंटर 1 फॉर विजडम कोड एंड एंटर 2 फॉर टू जनरेट स्क्वायर रूट. ठीक है, अब अगर यूज़र जो है वन इनपुट करेगा तो हम ये वाला फंक्शन कॉल करेंगे दैट इज़ विजडम कोड वाला. एंड अगर जो है यूज़र टू इनपुट करेगा तो हम जो है स्क्वायर रूट इसका जनरेट कर देंगे. ठीक है, सो लेट्स टेक अ क्विक इनपुट. हम हमेशा जो है यूज़र से कुछ वैल्यू इनपुट लेने के लिए हम हमेशा जो है अपना आस्क वाला यूज़ करते हैं. ठीक है, और ये हम बोलते हैं सेलेक्ट योर ऑप्शन. ठीक है, एंड देन हम हमारा ऑप्शन जो है इसमें सेलेक्ट हो गया. अब हम क्विकली जो है अगर हमें वन पे एक काम कराना है टू पे हमें दूसरा काम कराना है तो उसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे, उसके लिए हम यूज़ करेंगे अपना कंट्रोल फ्लो. ठीक है, सॉरी, यस, इफ एंड एल्स. तो हमने यहाँ पे कंट्रोल फ्लो यूज़ किया. इसमें हम सिंपली करेंगे कि इफ़ अगेन हम अपने ऑपरेटर्स पे जाएं, इक्वल वाला यूज़ करें. तो हमने सिंपली कहा कि इफ़ आर आंसर इज वन, अगर हमारा आंसर वन है तो हम इसको डायरेक्टली नहीं कर सकते. ठीक है, फंक्शंस क्या होते हैं, ये फंक्शन हम ब्लॉक क्रिएट कर लेते हैं एंड फंक्शन को हम अलग से कॉल करते हैं. ठीक है, सो फंक्शंस को हम कॉल करने के लिए वापस से ब्लॉक्स में जाएंगे और ये हमारे पास दो फंक्शंस बन गए. ठीक है, तो अगर हमारे पास वन है तो हम ये वाला फंक्शन कॉल करेंगे, अदरवाइज वन नहीं है तो हम ये वाला फंक्शन कॉल करेंगे. अगर वन नहीं है, यूज़र टू करता है, तो हमें इस वाले फंक्शन के लिए जो है कोई इनपुट चाहिए, हमें कोई नंबर चाहिए जिसका हम स्क्वायर रूट जनरेट करें. तो अगर हमारा यूज़र जो है टू ऑप्शन सेलेक्ट करता है तो हमें उसके बाद एक वापस से एक यूज़र से मैसेज लेना है. हमें वापस से आस्क का एक मैसेज लगाना पड़ेगा जिसमें हम पूछेंगे कि प्लीज़ एंटर द नंबर. ठीक है, आपको किसका स्क्वायर रूट निकालना है. ठीक है, एंड
देन हम इसका आंसर यहाँ पे करेंगे. सो हम यहाँ पे जो भी नंबर पास करेंगे वो नंबर यहाँ पे जाएगा, ठीक है, एंड और उस नंबर का जो है स्क्वायर रूट निकल आएगा. ठीक है, इसको भी मैं नीचे कर देती हूँ, इसको भी मैं नीचे कर देती हूँ. एंड अब अपना हम फंक्शन जो है कोड चला के देखते हैं. ठीक है, हेलो आई कैन हेल्प यू इन देगा वन पे एंड टू. तो हम सबसे पहले वन ऑप्शन सिलेक्ट करते हैं. ठीक है, जैसे हमने वन ऑप्शन सिलेक्ट किया सो इट प्रिंटेड हमारा विजडम कोड. नाउ लेट्स रन आवर कोड अगेन. ठीक है, हम अब टू सिलेक्ट करेंगे. ठीक है, जैसे मैंने टू सिलेक्ट किया तो उसने मुझसे वापस से पूछा कि व्हाट नंबर शुड आई एंटर. हम आई थिंक फोर एंटर कर लेते हैं क्योंकि उसका स्क्वायर रूट इज़ वेरी इजी टू. ठीक है, एंड उसने इसका स्क्वायर रूट निकाल दिया फोर. एक दफ़ा हम फिर ट्राई करते हैं टू के लिए. हमने टू ऑप्शन सेलेक्ट किया, अब हम 16 इसमें दे रहे हैं. तो इसने 16 का स्क्वायर रूट क्या होता है, फोर, इसने फोर प्रिंट कर दिया. तो दिस इसलिए हम जो है फंक्शंस यूज़ कर रहे थे. फंक्शंस आर बेसिकली रीयूजेबल कंपोनेंट. अगर ये आपको विजडम कोड कहीं और पे भी यूज़ करना है तो आपने वापस से नहीं लिखना होगा, आपने सिर्फ ये विजडम वाला जो फंक्शन है ये यहाँ पे कॉल करना होगा. ठीक है, सो ये हमारे जो है इम्पॉर्टेंट कोडिंग कॉन्सेप्ट है. एंड इसके बाद हमारा प्रोजेक्ट है. प्रोजेक्ट हम अभी नहीं करेंगे. ठीक है, प्रोजेक्ट के लिए आई थिंक आप हम ज़्यादा लर्न तब कर पाते हैं जब आप खुद उसको हैंड्स ऑन प्रैक्टिस करें. अभी मैं इतना जल्दी जल्दी इसको बताई थी कि आई एम श्योर कि आप लोग अपने एंड पे प्रैक्टिस नहीं कर पा रहे होंगे. सो फॉर प्रोजेक्ट मैं उसको बता देती हूँ कि प्रोजेक्ट है क्या, एंड देन हम आप इस पे जो है खुद इसको एक्सप्लोर कर रहे होंगे. ठीक है, अच्छा, कोडिंग में एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रैक्टिस ये होती है कि जब भी आप कोई चीज़ डेवलप करें, कोई चीज़ डिज़ाइन करें, तो मेक श्योर आप कोई प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हो. ठीक है, इट कैन बी अ बिग प्रॉब्लम, इट कैन बी अ स्मॉल प्रॉब्लम. फॉर एग्जाम्पल, जिसने भी ये जूम प्लेटफॉर्म बनाया है उसने एक प्रॉब्लम सॉल्व की कि आप रिमोटली किस तरह कम्युनिकेट कर सकते हैं, राइट. इसी तरह हम जो अभी प्रैक्टिस प्रोजेक्ट बनाएंगे उसमें भी हम कोई प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे. सो एक हमने छोटी सी प्रॉब्लम इसमें लिखी है जो आजकल अभी मेरी प्रॉब्लम ये है कि अभी तक हम रिमोटली काम कर रहे थे बट नाउ माय ऑफिस इज स्टार्टिंग कैन और रोज़ लंच में क्या लेके जाना है, दैट इज़ माय पेन पॉइंट. ठीक है, तो ये मेरे लिए प्रॉब्लम है, हो सकते और भी लोगों के लिए प्रॉब्लम हो, लेकिन मैं अभी इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश कर रही हूँ. ठीक है, एक तो कि मुझे ऑफिस में लेके क्या जाना है रोज़ लंच में, एंड सेकंड मेरी प्रॉब्लम ये है कि उसके लिए क्या क्या इंग्रेडिएंट्स रिक्वायर्ड हैं जो मुझे चाहिए होंगे और मैं उसको ख़रीदूँ उन इंग्रेडिएंट्स को और फिर मैं अपने लिए लंच प्रिपेयर करूँ. ठीक है, तो ये मेरी प्रॉब्लम स्टेटमेंट है. इसके मल्टीपल सॉल्यूशंस हो सकते हैं. ठीक है, कुछ लोग कहें कि आप नोट डाउन कर लें, अपने मोबाइल में लिस्ट बना लें, लेकिन क्योंकि मैं टेक पर्सन हूँ तो मैं चाह रही हूँ कि मेल में कोई ऑटोमेटेड सिस्टम हो और वो मुझे जो है बताए कि मेरे लिए वीकली मेन्यू रेडी करे कि आप इस दिन कौन सा लंच लेके जाएं, एंड साथ में वो मेरे लिए इंग्रेडिएंट्स भी मुझे बताए. ठीक है, सो इसलिए हम एक सिंपल ऐप बनाएंगे अभी. अभी नहीं, ये आपका टास्क है. हम सिंपल ऐप बनाएंगे जिसमें दैट ऐप विल गोइंग टू पिक अ लंच फ्रॉम अस. ठीक है, एंड साथ साथ वो जब लंच बताएगा, फॉर इंस्टेंस आज सैंडविच लेके जाना है, तो उसके साथ उसके इंग्रेडिएंट्स भी बताएगा कि आप सैंडविचेस जो हैं वो किस के लिए क्या क्या इंग्रेडिएंट रिक्वायर्ड है, बन रिक्वायर्ड है या ब्रेड रिक्वायर्ड है और चिकन रिक्वायर्ड है. ठीक है, वो साथ में उसको इंग्रेडिएंट्स बनाना है, एंड वी विल कॉल दिस एप्लीकेशन मंच. ठीक है, हम उसका नाम जो है मंच रखा हुआ है. ठीक है, सो जिस तरह हमने गेस द नंबर वाली एप्लीकेशन बनाई थी, हमने गेम बनाया था, तो उसके लिए हमने देखा था कि इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि हम जब भी कोई एप्लीकेशन बनाएं तो हम उसको डीकम्पोज करें. डीकम्पोज क्या करें, उसको सिंपलर स्टेप्स में ब्रेक डाउन करें ताकि आसान हो. अभी अगर मैं आपको कहूँ कि आप एप्लीकेशन बनाएं तो बहुत सारे लोगों के लिए ये बहुत मुश्किल होगा कि हम किस तरह की एप्लीकेशन बनाएंगे और वो किस तरह जो है मेरे लिए मील सजेस्ट करेगा और वो किस तरह जो है इंग्रेडिएंट्स मुझे बता रहा होगा, राइट. तो जब हम इसको डीकम्पोज कर लेंगे एक्चुअली, तो ये फिर आपको इतना डिफिकल्ट नहीं लगेगा एंड इट गोइंग टू बी ईजी. ठीक है, तो अब हम इसको डीकम्पोज करते हैं. तो हमारे जो हमने एप्लीकेशन बनाना चाह रहे हैं उसके दो मेन इम्पॉर्टेंट फंक्शनैलिटीज़ हैं. एक फंक्शनैलिटी ये है कि हमें अपने लिए
लंच के लिए डिश चूज करनी है कि हम चार लंच लेके जाएंगे, ठीक है. एंड सेकेंड मेन फंक्शनैलिटी इज कि जब आपकी डिश सेलेक्ट हो जाए तो आपने उसके इंग्रेडिएंट्स भी बताने हैं कि इस डिश को बनाने के लिए आपके पास कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स होने चाहिए, ठीक है. तो अगर वी नो कि हमारी मशीन जो है वो उसको हमें खुद स्टेप्स बताने पड़ते हैं कि क्या क्या स्टेप्स रिक्वायर्ड हैं. तो अब हमें देखते हैं कि हमें जब इसको कोड कर रहे होंगे तो कौन कौन सी चीज़ें जो ये ऐसी हैं जो हमें खुद आइडेंटिफाई करनी है, ठीक है. सो एक हमारे पास जो चीज़ है कि हमें कितने दिनों के लिए जो है अपना लंच प्लान बनाना है, ठीक है. क्या वो 4 days अ वीक है या 5 days अ वीक है या 7 days अ वीक है. सो मेरा ऑफिस जो है वो 5 दिन होता है, मंडे टू फ्राइडे. किसी का ऑफिस जो है मंडे टू सैटरडे भी हो सकता है. तो हर किसी की अपनी अपनी रिक्वायरमेंट्स हैं. कुछ को 5 दिन के लिए चाहिए, कुछ को 6 दिन के लिए चाहिए. मे बी नेक्स्ट वीक मेरा टीम लंच है तो मैं बाहर लंच करूँगी, तो मुझे सिर्फ नेक्स्ट वीक 4 दिन के लिए चाहिए. तो इसलिए हम इसको जो है यूज़र इनपुट ले सकते हैं, ठीक है. सो इट टोटली डिपेंड्स ऑन द यूज़र कि आपको कितने दिन का जो है दिनों का जो है अपना लंच प्लान रेडी करवाना है, ठीक है. तो डेज हम यूज़र इनपुट लेंगे. इसके अलावा जो हमारी ऐप लंच सजेस्ट करेगी तो वो ऐसा भी लंच होना चाहिए जो हम खाते हों, ठीक है. ऐसा ना हो कि वो ABC कुछ बताते और वो हम खाते ही नहीं हैं, ठीक है. फॉर इंस्टेंस वो दाल चावल कहते हैं और दाल चावल तो कोई खाता ही नहीं है, ठीक है. अगर इस तरह तो हमें जो है अपनी फेवरेट डिशेस भी उसको बतानी पड़ेंगी और उसकी लिस्ट बतानी पड़ेगी कि कौन कौन सी जो है डिशेस या लंचेस मेन्यू से वो जो है हमारे लिए डिश सेलेक्ट करें, ठीक है. तो फूड वी लाइक को हम एक लिस्ट बनाएंगे एंड उस लिस्ट में हम अपना डेटा जो है वो इनपुट कर रहे होंगे, ठीक है. ये तो हो गई हमारी चूज डिशेस की हाई लेवल फंक्शनैलिटी कि हमें डेज बताने हैं एंड हमें एक उसको लिस्ट देनी होगी अपनी फेवरेट डिशेस की, ठीक है. अब आ जाते हैं अपने सेकेंड पार्ट पे, दैट इज लिस्ट इंग्रेडिएंट्स. लिस्ट इंग्रेडिएंट्स के लिए हमें क्या करना है कि जब भी हमारी कोई डिश सेलेक्ट हो तो उसके अगेंस्ट उसके जितने भी इंग्रेडिएंट्स हैं वो लिस्ट डाउन होने चाहिए, ठीक है. और लिस्ट डाउन करने के लिए हमें सिस्टम को खुद तो नहीं पता ना कि बिरयानी के लिए क्या क्या चीज़ें रिक्वायर्ड हैं, ठीक है. ये हमें उसको बताना पड़ेगा. तो इसके लिए हम एक और लिस्ट बनाएंगे, दैट इज़ कॉल्ड सब लिस्ट, ठीक है. और मैं सब लिस्ट को डिमॉन्स्ट्रेट नहीं कर पाई ड्यू टू लैक ऑफ टाइम, हमारा क्विकली टाइम चला गया. तो मैं इसके लिए आपको मटीरियल ऑन ईमेल शेयर कर लूँगी कि व्हाट इज़ सब लिस्ट और आप किस तरह बना सकते हैं, ठीक है. और अगर ठीक है, हमें एक तो सारी डिशेस की मैप बनाना पड़ेगा कि आपकी बिरयानी के लिए क्या इंग्रेडिएंट्स हैं, सैंडविच के लिए क्या इंग्रेडिएंट्स हैं, बर्गर के लिए क्या इंग्रेडिएंट्स हैं. एंड जब एंड और जो भी हमारी लंच हमारा ऐप जो है सिलेक्ट करके देगा, हमें उसकी उसको लिस्ट भी करना होगा. फॉर इंस्टेंस अगर मेरी ऐप ने सेलेक्ट किया कि मैं मंडे को जो हूँ बिरयानी लेके जाऊँगी, ठीक है. सो मुझे जो है ये एक चेक लगाना पड़ेगा कि अगर मेरी चूजन डिश इज़ बिरयानी देन वी विल प्रिंट द इंग्रेडिएंट्स ऑफ बिरयानी, ठीक है. अगर मेरी चूजन डिश कुछ और है तो हम जो है फिर कोई दूसरी डिश प्रिंट कराएंगे, ठीक है. दूसरी डिश के इंग्रेडिएंट्स प्रिंट कराएंगे. सो दिस इज़ द 2 मेन फंक्शनैलिटी जिसको हमें अपनी ऐप में जो है बताना है. और हम आउटपुट क्या दे रहे होंगे, हम जो रिज़ल्ट दे रहे होंगे, मुझे क्या रिज़ल्ट चाहिए, मुझे मील प्लान चाहिए कि मैं कौन से दिन कौन सा लंच लेके जाऊंगी और उसके साथ मुझे इंग्रेडिएंट्स चाहिए. तो ये 2 जो हैं मेरे मेन आउटपुट हैं, ठीक है. इसको हम थोड़ा मज़ीद ब्रेक करते हैं, ठीक है. एंड वी विल रैप इट इन 10 मिनट्स होपफुली इंशाल्लाह कि हमने डिसाइड कर लिया कि हमें डिशेस चूज़ करने के लिए हमें डेज पता होने चाहिए, हमें अपनी फेवरेट डिशेस पता होनी चाहिए. तो सबसे पहले हम जब अपना प्रोग्राम कोड करेंगे, हम यूज़र से पूछेंगे कि कितने दिनों का हमें जो है मील प्लान करना है. तो हमारा फर्स्ट काम हमारा होगा कि हम यूज़र से इनपुट लेंगे, देन हम एक फंक्शन बनाएंगे जिसमें हम जो अपनी लिस्ट ऑफ डिशेस हैं उससे हम अपनी एक डिश जो है सिलेक्ट करेंगे, ठीक है. सो इसके लिए भी हमने डिसाइड कर लिया कि जो हमारे फूड वी लाइक है उसकी हम एक लिस्ट बना रहे होंगे. देन
जब हमने बना लिया कि ठीक है हमें 4 दिन का हमें लंच चाहिए एंड 4 दिन का लंच हमारे पास आ गया तो वो हम यूज़र को डिस्प्ले कर देंगे. ठीक है, इसको मज़ीद मैं थोड़ा सा आपको ब्रेक करके बताती हूँ ताकि आपके लिए ईजी हो. ठीक है, देन हमारे पास जो वीक का मेन्यू होगा वो भी एक लिस्ट ही होगी. ठीक है, अब हम ये जो हम फंक्शन बना रहे हैं, ठीक है, फंक्शन टू चूज डिशेस, इसका भी हम सूडो कोड देखते हैं कि हम इस फंक्शन को किस तरह बनाएंगे. ठीक है, सो फंक्शन में से हमें एक डिश जो है चूज करनी है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे कि हम कोई भी एक रेंडम जो है डिश एक लिस्ट से चूज कर लेंगे. जैसे हमने रेंडम नंबर सीक्रेट नंबर जनरेट किया था फ्रॉम 1 to 10. ठीक है, इसी तरह हम उस रेंडम वाले ब्लॉक में हम कहेंगे कि हमारे पास एक लिस्ट है, उससे कोई भी एक रेंडम जो है नंबर सेलेक्ट कर लो. तो अगर हमारी लिस्ट में सैंडविच बर्गर है तो उसमें से कोई भी एक रेंडम सेलेक्ट कर लो, सैंडविच कर लो या बर्गर कर लो, क्योंकि ये सारे जो है मेरी फेवरेट डिशेज हैं. ठीक है, देन मैं इसमें हम एक ये कंडीशन भी लगाएंगे कि अगर मैंने मंडे को सैंडविच खा लिया तो मैं नहीं चाहूँगी कि मैं ट्यूसडे को भी सैंडविच खाऊं या उस हफ्ते मैं किसी और दिन सैंडविच खाऊं. ठीक है, तो हमें इस चीज़ का भी खास ख्याल रखना होगा कि अगर कोई हमारे पास डिश ऑलरेडी सेलेक्ट हो चुकी है तो हम उसको वापस से सेलेक्ट ना करवाएं. ठीक है, एंड फाइनली जब हमारे पास कोई एक रेंडम डिश लिस्ट आ जाएगी तो हम उसको अपने मेन्यू के जो हमारे वीक का मेन्यू बन रहा है उसके लिस्ट में इसको ऐड करना है. ठीक है, एंड ये वाला काम हमें जो है मल्टीपल टाइम्स करना है, जितने हमारे पास दिन हैं. अगर हमें 4 दिन का काम करना है तो यही काम हमें 4 दफ़ा करना है. तो इसके लिए हम जो है एक लूप लगा देंगे कि हमें यही कोड जो है वो 4 दफ़ा रिपीट करना है, जिस तरह हमने अभी लूप्स पढ़ा. ठीक है, सिमिलरली हमारा फर्स्ट काम तो हो गया. आई थिंक हम फर्स्ट पे ही रखते हैं क्योंकि नेक्स्ट वाला थोड़ा सा जो है डिफ़िकल्ट हो जाएगा. हम सिर्फ अपने प्रोजेक्ट को इतना ही लिमिट करते हैं कि आप एक यूज़र से इनपुट लें. ठीक है, कि आपको कितने दिन का लंच कौन कौन कितने दिन का आपको मील प्लान चाहिए. ठीक है, एंड जितने दिन का आपको मील प्लान चाहिए उतने दिन का आप कोई भी 4 रेंडमली डिशेज जो है सेलेक्ट करके प्रिंट करा दें. हम जो इंग्रेडिएंट्स वाला काम है उसको छोड़ देते हैं क्योंकि मेरे पास टाइम नहीं है, लेकिन इसका भी सलूशन मैं जो हूँ आपको ईमेल करके जो है शेयर कर दूँ आपके साथ. तो हम ये जो लाइन्स नीचे वाला काम है डॉटेड लाइन से, हम इस वाले काम को अभी हम फोकस नहीं करते हैं. ठीक है, तो ये वाला भी हम फंक्शन फोकस नहीं करते. ठीक है, सिर्फ हम ये फाइनल सूडो कोड है तो जितना भी डॉटेड लाइन से ऊपर का काम है हम सिर्फ उतने पे ही हम टारगेट करते हैं कि हम सिर्फ एक फंक्शन बनाएं जिसमें हम जो है अपने वीक का प्लान जो है मील प्लान उसको हम डिसाइड करें. ठीक है, फॉर द नेक्स्ट स्टेप इस सेशन का जो नेक्स्ट स्टेप है मैं आपको ये सही डेक जो है प्रेजेंटेशन है वो ईमेल कर दूंगी. ठीक है, आई वांट कि आप 3 दिन में जो है इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करें. ये प्रोजेक्ट छोटा सा है, अब तो और छोटा हो गया, तो आई थिंक 1-2 घंटे में भी हो सकता है, लेकिन आप 3 दिन इसको लेके जो है कंप्लीट करें, थोड़ा स्क्रैच को एक्सप्लोर करें. अगर आपको प्रोजेक्ट बनाने में कोई प्रॉब्लम आती है तो मैं आपको ईमेल शेयर करूँगी, आप उस ईमेल पे भी जो है मुझे रिप्लाई कर सकते हैं, आई विल रिप्लाई यू बैक. ठीक है, और मैं इस प्रोजेक्ट का सलूशन अलॉन्ग विद बोनस कंटेंट, जो हम बोनस मैं बात कर रही थी कि अगर किसी को इन डेप्थ भी पढ़ना है, उनको देखना है कि और कोडिंग में और क्या क्या चीज़ें होती हैं, तो हम आपको वो बोनस कंटेंट थ्रू ईमेल शेयर करेंगे. ठीक है, इसमें बाकी वर्कशॉप की डिटेल्स एंड इसके अलावा अगर आपको इंटरनेट से कोई कोर्स करना है तो कौन सा रेलिवेंट कोर्स है और कौन सी लैंग्वेज है रेलिवेंट जिसके थ्रू आप अपनी वेबसाइट बना सकते हैं या मोबाइल ऐप बना सकते हैं, तो उसकी भी हम डिटेल शेयर करेंगे. ठीक है, इसके अलावा आई विल आल्सो शेयर अ स्लैक कम्युनिटी चैनल, तो उसमें आप इट्स अप टू यू, अगर आपने वो ज्वाइन करना है तो आप ज्वाइन कर सकते हैं. उस चैनल में मैं आपको सेम यही सोल्यूशन वगैरह भी शेयर कर रही होंगी, और इसके साथ अगर कोई भी कोई इट विल बी अ सॉर्ट ऑफ कम्युनिटी, लर्निंग कम्युनिटी. अगर आपको कोई भी जो है किसी चीज़ में भी हेल्प चाहिए रिगार्डिंग वेबसाइट या कोडिंग, आप मुझसे वहाँ पे पूछ सकते हैं. वी विल हैव अदर मेंटर्स इज वेल, और कोई भी अनाउंसमेंट या कोई भी मटेरियल होगा जो मुझे लगता है, फॉर इंस्टेंट अभी कोई न्यू कोर्स आया और मुझे लगता है वो आपके लिए रेलिवेंट है, तो मैं आपके साथ वहाँ पे भी शेयर कर सकती हूँ. ठीक है, सो अगर किसी के कोई क्वेश्चंस हैं, आई एम नॉट श्योर कि
आखिर में, क्योंकि हम बहुत स्पीड से जा रहे थे, कितना समझ में आया कितना नहीं आया, लेकिन आई विल ट्राई कि मैं ये वाली रिकॉर्डिंग भी आपके साथ शेयर करती हूँ ताकि आप पॉज करके उसको देख सकें. अगर किसी के क्वेश्चंस हैं तो आप अभी अनम्यूट करके भी पूछ सकते हैं या आप जो हैं चैट पे भी लिख सकते हैं. एंड एंड चैट पे भी पूछ सकते हैं, ठीक है. किसी ने ईमेल ड्रॉप किया था तो मैंने उसको कॉपी कर लिया. अच्छा, रेंडमली अगर मैं आपसे पूछूं कि आपको थोड़ा बहुत समझ में आया, आपको पता चला कि किस तरह क्या क्या लॉजिक्स होती हैं. आई नो थोड़ा स्पीड अप हो गया था, तो मैं 100% नहीं कह रही कि सबको समझ में आएगा, लेकिन अगर कोई फीडबैक रेंडमली शेयर करना चाहे कि आपको कितना समझ में आया कितना नहीं आया समझ में. या श्योर, आई एम आमना. जी आमना. तो बेसिक एक कॉन्सेप्ट ऑफ कोडिंग है कि उसको आपने कैसे यू नो हाउ यू आर गोइंग टू रन इट. एक बेसिक लेआउट है ना, वो समझ आ गया. वो एक बेस, आई थिंक पर्सनली आई थिंक वो जो फाउंडेशन है ना, वो मेरी क्लियर होगी. ठीक है, अगर ग्रेट हेल्प, इट्स अ ग्रेट हेल्प. ठीक है, पार्टिसिपेंट्स के सारे जो ईमेल एड्रेस हैं वो आपने फॉर्म फिल किया था? ओ यस, आई थिंक उसमें हमने फॉर्म में ईमेल एड्रेस नहीं लिए थे, या ईमेल एड्रेस थे, सॉरी. यस, तो आप सबकी ईमेल एड्रेस हैं, ठीक है. एंड हमने नोट कर लिया कि कौन कौन पार्टिसिपेंट्स ने अटेंड किया, तो हम आपको ईमेल सेंड कर देंगे, ठीक है. सो एंड आई थिंक यस, अगर आपको कुछ भी नहीं पता था कोडिंग का, तो आपको एटलीस्ट थोड़ा बहुत आइडिया हो गया होगा. और अब आप कोई भी ऑनलाइन कोर्स करते हैं, ठीक है, तो उसमें अगर आप सीखते हैं तो आपको पता चल जाएगा कि अच्छा कोडिंग है क्या, फंक्शंस क्या हैं, लूप्स क्या हैं, ठीक है, तो एक बेसिक आइडिया आपके पास होगा. एब्सोल्युटली, पहले फंक्शंस का रैंडम कोडिंग का सुनते थे, तो फंक्शंस लाइक व्हाट इज फंक्शन, लाइक हाउ इट वर्क्स, वो जो थे ना बेसिक कॉन्सेप्ट, वो काफी क्लियर हो गए. ठीक है ठीक है ठीक है. इसके अलावा पर्सनली मेरा कोड में जो था ना रीजन थी वो यही थी, टू गेट एन आईडिया, एंड आई थिंक आई हैव अचीव इट. सो थैंक यू वेरी मच. अगर किसी का और का भी कोई फीडबैक है तो यू कैन शेयर. इसके अलावा हमने फीडबैक फॉर्म भी आपके लिए बनाया है, सो इट्स अप टू यू, आप उसको स्कैन करके कर लें. आई हैव आल्सो एडिट द लिंक. मैं ये आपको पूरी प्रेजेंटेशन शेयर कर रही होंगी आज रात तक, तो आप इसको फिल कर सकते हैं फीडबैक फॉर्म को. एंड ये फीडबैक फॉर्म इसलिए हैं ताकि हम इसको इम्प्रूव कर सकें नेक्स्ट सेशंस को, ठीक है. तो इसमें आपके जो कोई भी सजेशंस हों, कोई भी रिव्यूज़ हों, वो आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, ठीक है. इसके अलावा दीज आर आर सोशल मीडिया हैंडल. इफ़ यू वांट टू कनेक्ट मी पर्सनली, तो आप मुझे ट्विटर पे या लिंक्डइन पे रीच आउट कर सकते हैं. दीज बोथ आर माय लिंक्डइन एंड ट्विटर अकाउंट्स. एंड इसके अलावा सर्कल को आप फॉलो कर सकते हैं रिगार्डिंग अनाउंसमेंट्स, या कोई भी आपके पास कोई चीज़ें आपको फॉलो करनी है कि वॉट वी आर डूइंग एंड कौन कौन सी मज़ीद वर्कशॉप्स आने वाली हैं, तो आप यहाँ पर उसको फॉलो कर सकते हैं. On Twitter, Facebook and Instagram, we are quite active on Twitter. तो हम Twitter पर regularly updates follow करते हैं, post कर रहे होते हैं, तो आप वहाँ पर भी उसको देख सकते हैं. And even आपका आप लोग feedback तो form पर fill करेंगे, but we will also like कि अगर आपका कोई public feedback है जो आप देना चाहते हैं, you can post it on our social media channels, ताकि और लोग भी देखें. अगर आपने कुछ सीखा है, कोई एक चीज़ भी सीखी है, so you can share it, you can share your key takeaways, ताकि हमारे पास मज़ीद लोग रजिस्टर करें, मज़ीद हमारे पास अवेयरनेस क्रिएट हो, एंड जो हमारा टारगेट है टू रीच 1000 वुमेन, हम उसको फुलफिल कर सकें, ठीक है. एंड देन अगेन थैंक्स टू आवर स्पॉन्सर्स शी लव्स टेक, एचबीएल एंड यूएनडीपी. एंड आई होप दैट आई हैव यू हैव बीन इंस्पायर्ड टू कीप कोडिंग, एंड आपने कुछ थोड़ा बहुत लर्न किया होगा फ्रॉम दिस सेशन, फ्रॉम दिस वर्कशॉप. And again, if you have any questions, please feel free to reach out to me. मैं email भी करूँगी. You will have my email address as well as आप LinkedIn and Twitter पे भी उसको follow कर सकते हैं. So thank you very much. Thank you so much, and I'm so sorry. हम जो है time से थोड़ा ज़्यादा आगे चले गए.
आई शुड हैव एक्चुअली टाइम्ड इट और उसको मुझे कंटेंट को कम करना चाहिए था, बट आई थॉट के सारे बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं और मैं कोई एक मिस नहीं कर सकती थी. बट इट्स अ फीडबैक फॉर मी, नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह जब हम नेक्स्ट ये सेशन रन करेंगे सो हम इसमें से कॉन्टेंट कम कर लेंगे. अगर आपने कोई क्वेश्चन वगैरह करना है तो आई एम हियर फॉर अनदर 5 मिनट्स एंड इफ़ यू वॉन्ट टू लीव द सेशन सो यू कैन लीव द सेशन. एंड आज इंशाल्लाह रात में मैं सारी डिटेल्स जो हैं विद प्रोजेक्ट एंड स्लाइड्स मैं आपके साथ शेयर कर दूँगी. And Sahar, maybe we can take a quick picture of the participants. Maybe. So Sahar, maybe we can take a quick picture. हम इसको अपने Facebook पे add, Facebook पे नहीं, हम अपने website पे add कर सकते हैं. Okay, sure, Tuba. So taking this or should I? Yes, अगर किसी को अपनी videos on करनी है तो they can open up their videos. Tuba, are you taking it? हाँ मैं ले लेती हूँ. Thank you so much everyone for joining in. Take care. Allah Hafiz. Sahar, aap usko end all kar le taaki. Sahar?